نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الخوف نماز خوف کا بیان نماز خوف کا بیان سے مراد وہ نماز جو خوف کی حالت میں جنگ کی حالت میں دشمن کے حملے کے ڈر اور خوف کی حالت میں جو نماز ادا کی جائے اس کے حوالے سے یہ کتاب حیات طیبہ میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لشکر سمیت ایک غزوے کے لیے پڑاؤ کیا ہوا تھا نماز با جماعت جب وقت نماز کا آتا تھا تو با جماعت نماز ادا کی جاتی تھی دشمنوں نے جب یہ مشاہدہ کیا کہ مسلمانوں کا لشکر تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اذان دی جاتی ہے اقامت پکاری جاتی ہے اور جماعت کھڑی ہو جاتی ہے اور سارے کا سارا لشکر جو ہے وہ اپنے ہتھیار رکھ کے قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز یہ قیفیت جب دشمنوں نے دیکھی تو انہوں نے اپنے دل میں ارادہ کیا کہ مسلمانوں پر اس حالت میں یکبارگی ٹوٹ پڑیں گے اللہ علیم بذات صدور اللہ علیم سمیع بصیر خبیر وہ جو چہ مگوئیاں دشمنوں کے لشکر میں ہوئیں جو ان کے دلوں میں آئی اللہ نے اس کو سب کو جان دیا اللہ نے مسلمانوں کو ان اللہ مع الصابرین ان کی حفاظت کرنے کے لیے وحی کے ذریعے نماز خوف کا طریقہ سکھا اور بتا دیا گیا سورہ نساء کی آیت نمبر 101 میں پہلے سفر کے دوران نماز یعنی نماز قصر کا حکم بتایا گیا انشاءاللہ اس پر وضاحت سے بات ابواب تقصیر و صلات میں ہوگی اور پھر سورہ نساء کی آیت نمبر 102 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے نماز خوف یعنی میدان جنگ میں نماز کا طریقہ سکھا دیا اللہ نے بتا دیا کہ جب آپ میدان جنگ میں ہوں اور آپ کے ساتھ کوئی لشکر ہو تو آپ ان کو نماز پڑھایا کریں اور گروہ کے دو حصے کر لیں اور یہ اپنے اسلحے اور ہتھیار لیے رہا کریں اور جب بارش ہو جائے تو مشقت ہو تو اپنا اسلحہ رکھ دیا کریں لیکن بہرحال چکنے ضرور رہا کریں کہیں دشمن ان پر حملہ نہ کر دیں تو گویا اس آیت سے اس واقعے کے پس منظر سے نماز خوف کا طریقہ کار قرآن میں بتا دیا گیا اور سکھا دیا گیا قرآن میں ایک طریقہ سکھایا گیا حدیث میں اس سے زیادہ طریقے سکھائے گئے اور انہی میں سے کچھ طریقے نماز خوف میں امام بخاری نے یہاں پر رکھے ہیں باب نمبر 1 بوقت جنگ نماز پڑھنا حدیث نمبر 324 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ نجد کی طرف جہاد کے لیے گیا جب ہم دشمن کے سامنے صف آرا ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے ایک گروہ آپ کے ساتھ کھڑا ہوا اور دوسرا گروہ دشمن کے مقابلے میں ڈٹا رہا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہمراہ ہی گروہ کے ساتھ ایک رکوع اور دو سجدے کیے اس کے بعد یہ لوگ اس گروہ کی جگہ چلے گئے جس نے نماز نہیں پڑھی تھی جب وہ آئے تو آپ نے ان کے ساتھ بھی ایک رکوع اور دو سجدے ادا کیے سلام پھیر دیا پھر ان میں سے ہر آدمی کھڑا ہوا اور ایک رکوع اور دو سجدے اپنے اپنے پورے کر لیے
गोया यहाँ पर एक तरीका सजदा जो नमाज खौफ का सिखाया जा रहा है। पहले पढ़ लीजिए, फिर हम मुख्तसर बात करते हैं। बाब नंबर 2, प्यादा और सौफ सवार होकर नमाज खौफ अदा करना। हदीस नंबर 325, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला से एक रवायत में है, इस कदर इजाफा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दुश्मन इससे ज्यादा हो तो प्यादा और सवार जिस तरह भी मुमकिन हो नमाज पढ़ लिया करो। बाब नंबर 3, ताक़ुब उनिंदा, यानी जिसको परसू किया जा रहा है और ताक़ुब शुदा का सवारी पर इशारे से नमाज पढ़ना। हदीस नंबर 526, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंगे अहज़ाब से वापस हुए तो हमसे फरमाया कि हर शख्स कबीला बनू कुरैज़ा में पहुंचकर नमाज पढ़े। बाज़ लोगों को असर का वक्त रास्ते ही में आ गया तो उन्होंने कहा जब तक हम वहां नहीं पहुंचेंगे नमाज नहीं पढ़ेंगे, लेकिन बाज़ कहने लगे हम अभी नमाज पढ़ते हैं क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मकसद नहीं था। फिर उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात का तज़किरा किया तो आपने किसी पर इजहार नाराज़गी नहीं किया। गोया हदीस तकरीरी है, ये चीज़ परमिसिबल है, आपको बताया गया, ना आपने मना किया ना आपने रोका टोका, तो गोया ये किया जा सकता है। अब अगर हम यहाँ पर देखें तो नमाज खौफ का जो तरीक़ाकार यहाँ बताया जा रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या जो भी नमाज की इमामत करवा रहा है, इमामत करवाने वाले के पीछे जो मुसलमानों का लश्कर है उसके दो ग्रुप्स और दो ग्रोह बन जाते हैं। एक हिफाजत पर मामूर और मुकर्रर रहता है और दूसरा नमाज इमाम के साथ पढ़ता है। इमाम के साथ एक रकू और एक सजदा, यानी एक रकत अदा करने के बाद पहला ग्रोह चला जाता है और जो दूसरा ग्रोह है वो दूसरी रकत इमाम के साथ अदा करके सलाम फेर कर चला जाता है। और उसके बाद चाहे वो इज्तिमाई तौर पर अपनी दूसरी रकत मुकम्मल कर लें और चाहे फर्दन फर्दन अपनी दूसरी रकत को मुकम्मल कर दें। इमाम दो रकत अदा करेंगे और मुक्तदी बाजमात में एक और अलग अलग दूसरी रकत को मुकम्मल कर लेंगे। ये एक तरीका है, यही तरीका कुरान में भी बताया गया, यही तरीका यहाँ हदीस में भी बताया जा रहा है, लेकिन हदीस में इसके अलावा और तरीके भी बताए गए हैं। वैसे ये बात शरह सदर कर लीजिए कि कुरान की आयात की तशरीह हदीस और सुन्नत ही के ज़रिए होती है और हदीस और सुन्नत में उससे ज़्यादातर डिटेल मौजूद होती है। दूसरा तरीका जो हमें हदीस से पता चलता है वो ये कि इमाम चार रकत अदा करता है, पहला गरोह आके अपनी दो रकतें अदा करने के बाद सलाम फेर के चला जाता है और दूसरा गरोह फिर आके तीसरी और चौथी रकत इमाम के साथ अदा कर लेता है। कोई इमाम चार रकतें अदा करते हैं और गुरु जो है वो अपनी दो दो रकतें मुकम्मल कर लेते हैं। इसके अलावा एक और तरीका जो हमें हदीस से पता चलता है कि इमाम अदा तो दो ही रकतें करते हैं लेकिन इमाम पहली रकत को अदा करने के बाद दूसरी रकत को ज्यादा तवील और लंबे रकू पर क्याम पर मुश्तमिल करते हैं। जब पहला गुरु पहली रकत मुकम्मल कर लेता है और दूसरी रकत के क़याम में वो कुछ हिस्सा अदा करने के बाद अपनी दूसरी रकत मुकम्मल करके वो रुखसत हो जाता है, इमाम अभी दूसरी रकत ही की हालत में होते हैं तो दूसरा गरो आके दूसरी रकत में शामिल होता है, इमाम अपनी दूसरी रकत मुकम्मल करके सलाम फेर लेते हैं और दूसरा गरो उसके बाद खड़ा होकर अपनी पहली रकत को मुकम्मल कर लेता है, जो उसने पहली नहीं पढ़ी थी उसको दूसरी रकत की शक्ल में मुकम्मल कर लेता है। गोया हदीस में तीन तरीके यहां बताए गए, इसके अलावा भी हदीस में तरीके बताए गए, मैं उनकी वजाहत में नहीं जाऊंगी। असल में शायद जो समझना हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और अहम है, आज मेरे और आपके मैदाने जंग में जाने का इम्कान तो शायद दूर दूर तक नजर नहीं आता और हमारे नमाज खौफ के पढ़ने की कंडीशन भी शायद रूनुमा ना हो, लेकिन जो असल उसूल और पैगाम समझ में आ रहा है वो तमाम उम्मत मुस्लिमा के मर्दों औरतों सभी के लिए नजर आ रहा है। इस हालत में भी, ये हालत जहां दुश्मन ऐन सफों के सामने सफ बस्ता खड़ा है, दुश्मन हमले के लिए पर तोल रहा है, दुश्मन भरपूर वार करके नुकसान देने पर कादिर है, उस वक्त भी क्या चीज नहीं जा रही।
ना नमाज छूट रही है, क्योंकि अल्लाह ने 700 दफ़ा नमाज का कुरान में हुक्म दिया, इसलिए नमाज नहीं छूट रही। ना नमाज छूट रही है, ना वक्त छूट रहा है, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में फरमाया नमाज क्या है, किताब मौकूता, लिखी गई है वक्त पर। और ना जमात छूट रही है, क्यों? क्योंकि अकीमुस्सलाता का हुक्म बार बार कुरान में आ गया। ना नमाज छूट रही है, ना जमात छूट रही है, ना वक्त में ताखीर हो रही है। हाँ, तरीका बदल दिया गया, अंदाज बदल दिया गया, लेकिन नमाज जारी है। आज अगर हम देखें पुर अमन माशरे में, पुर अमन घरानों में, आसूदा घरानों में, विद ऑल फॉर्म्स ऑफ कंफर्ट्स, लग्जरीज, इम्यूनिटीज, फुर्सत, सेहत, किसी उजर के बगैर सेहतमंद अफराद जो हैं वो या नमाज नहीं पढ़ते, और मर्द जो हैं वो बाद जमात के लिए हाजिर नहीं होते, और बगैर वजह के सुस्ती और काहिरी के साथ वो नमाज के वक्त में तरद्दुद और ताखीर कर दी जाती है। ये मुनाफिकाना अंदाज, ये काफिराना अंदाज, ये नाफरमा बरदारी और सरकशी का अंदाज, अल्लाह हमें इसको तर्क करने की तौफीक अता फरमाए। रब्बी जअलनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती। किताबुल ईदैन, ईद का बयान। यहाँ पर अब ईदैन के हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से तरीक़ाकार ईदैन की नमाजों का और ईद के दिनों के त्यौहार के रसूमात का बताया जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला नसाई में हदीस नंबर 1556 नंबर हदीस नसाई में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला रवायत फरमाते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना आने से पहले दौरे जाहिलियत में यहाँ के लोग जो हैं वो एक साल में दो मौक़ों पर खेल कूद करते थे, यानी एक अपना त्यौहार मनाते थे। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए तो आपने इन लोगों से मुखातिब होकर फरमाया, पहले तो तुम साल में दो दफ़ा खेल कूद करते थे, अब इनके बदले अल्लाह ने तुम्हें दो ईदें, दो दिन दे दिए हैं, एक ईद उल फितर और दूसरा ईद उल अज़हा। गोया ये सही हदीस से साबित है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ से दो ईदें उम्मते मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए जाने का तस्करा फरमा रहे हैं। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे का दिन तुम्हारी ईद का दिन है, लिहाजा इसमें गुस्ल करो, अपने बाल साफ करो और अच्छा लिबास पहनो, खुशबू लगाओ। गोया जुमे का दिन भी एक शक्ल में ईद का दिन, और इसको ईद का दिन कहा गया। तो ये याद रखिएगा, जो जो ईद के दिन थे वो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहदीस और सही अहदीस के जरिए हाईलाइट कर दिए। इन दो ईदों के अलावा और जुम्मे को ईद का दिन कहने के अलावा आपने और कोई ईद का दिन, कोई मुसलमानों के त्यौहार और ईद के दिन का तस्करा सही अहदीस में नहीं किया। लिहाजा ये जो आज ईद मिलादुन्नबी का तसव्वुर रबीउल अव्वल के महीने में अख्तियार किया गया, ये खुद साख्ता तस्वुर है, एक मुबालिगा आराई और एक गुलूव का तसव्वुर है। वो जो अल्लाह सुभाना ताला ने कुरान में फरमाया, ला तगलूफी दीनिकुम, कि अपने दीन में मुबालिगा आराई ना किया करो, ओवरडू करके, लिमिट्स को क्रॉस करके, हदूद और कयूद जो शरीयत की है उनसे तजावुज़ ना किया करो, चाहे अपने नबी की मोहब्बत में, अकीदत में, अदब में और एहतराम में ही करो, लेकिन मुबारका आराई, ओवर डूइंग और लिमिट्स को क्रॉस करने का तरीका इख्तियार करना बिदअत है। अल्लाह ने सूरह हुजरात में वाज़ह तौर पर फरमा दिया, ला तुक़द्दिमु बैना यदिल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से तजावुज़ ना करो, उसे एक्सीड ना करो, ना ला तगलू करो और ना ही उनसे आगे बढ़ो। ये वाज़ह तौर पर अल्लाह का हुक्म है। खुद साख्ता ईद का तसव्वुर बनाना ये एक बिदअत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, सारी की सारी बिदअतें गुमराही हैं, और सारी की सारी गुमराहियां फिनार। आपने फरमाया, जो किसी बिदअती की इज्जत करेगा वो हम में से नहीं है। हौज़े कौसर के ऊपर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं कुछ लोगों को अपनी उम्मती होने के हवाले से पहचानूंगा, लेकिन मैं देखूंगा कि उनको मेरी तरफ आने से रोका जा रहा होगा, मैं पूछूंगा ये कौन है, तो मुझे बताया जाएगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नहीं जानते, इन्होंने आपके बाद फलां और फलां चीज़ें दीन में नई इख्तियार की। ये बिदअती हैं जिनको हौज़े कौसर के पानी से महरूम कर दिया जाएगा। बिदअतें नेकी से किए जाने वाले वो अमल।
वो अमल जो शख्स एक करने वाला शख्स नेकी के इरादे और नीयत से करता है, लेकिन असल में शरीयत ने, कुरान ने, हदीस ने, सुन्ना ने उसको नेकी नहीं कहा, उसको नेकी नहीं एक्सप्लेन किया गया, ये बिद्दत है। इसकी मुमानियत सिर्फ इसलिए है कि ये जो बिद्दतें आहिस्ता आहिस्ता शरीयत में राइज होती जाती हैं, इसमें शरीयत का रंग, दीन का मिजाज, दीन के अहकामात बदल जाते हैं। और करने वालों के पास वक्त, सलाहियतें तो एक लिमिटेड है। अगर सलाहियतें और वक्त जो है वो बिद्दतों के लिए निकलने लगेंगी और उनमें खपने और मसरूफियत में लग जाएंगी तो फिर सुन्नतें निकल जाती हैं। ये बात याद रख लीजिए, जब एक बिद्दत आती है तो सुन्नत निकल जाती है। तो सुन्नतों को राइज करने का तरीका बिद्दतों के हवाले से झगड़ना, लड़ना, तनकीद करना या फिरका वारियत के शोलों को भड़काना नहीं, बल्कि बड़ी मोहब्बत से, हिकमत से, नरमी से और बड़ी खैरखाही से सुन्नतों को राइज कर दीजिए। मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें हैं ही इतनी खूबसूरत कि जब ये राइज हो जाएंगी तो इंशाल्लाह बिद्दतें जरूर खत्म हो जाएंगी। एक सुन्नत को राइज करना कितना अजर है? 100 शहीदों का अजर है। और एक बिद्दत को मिटाना भी 100 शहीदों का अजर है। अल्लाह हमें हिकमतों से, मोहब्बत से, कुरान और हदीस की दलील से इन बिद्दतों को अपने माशरे में से निकाल के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन सुन्नतों को राइज करने में अपना किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमाए। आपने फरमाया तुम्हारी दो ईदें हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। ईद का मतलब है खुशी, खुशी त्यौहार जो सेलिब्रेशन है इसको ईद कहा जाता है। ईद उल फितर में खुशी का मौका क्या है? जाहिर है मुसलमानों, मोमिनों, तुम पर एक रहमतों वाला महीना, बरकतों वाला महीना आने वाला है। अल्लाह इसमें अपनी रहमतों से ढांप लेंगे, अल्लाह तुम्हारी नेकियां और भलाइयां कबूल करेंगे, तुम्हारे गुनाह बख्शेंगे, तुम्हारी दुआएं कबूल करेंगे, तुम भी अपने रब को अपनी तरफ से भलाई दिखाओ। तो इतना रहमतों बख्शिशों वाला महीना गुजरा, इतना खैर बरकत वाला महीना गुजरा, लोगों ने मेहनतें की, कोशिशें की, दिन को रोजे की हालत में और फस्ता बिकुल खैरात की हालत में, रातों को अल्लाह के यहाँ कयाम की हालत में थी। कौन से दिन है जिनके लिए बुखारी की हदीस हमने किताबुल ईमान में पढ़ी थी, मन कौमा, फिर आया मन सौमा, फिर आया मन कौमा लैलतुल कद्र, उसके लिए क्या था? ईमान व एहतसाबन फकद गुफिर लहू मतकद्दमा बिन ज़म्बिही, जिसने कयाम किया, जिसने रोजे रखे, जिसने लैलतुल कद्र में ईमान और नेकी की नियत से कयाम और रोजे रखे, उसके पिछले सारे गुनाह बख्श दिए गए, तो वो इस बात की खुशी है। ईद उल फितर तो अल्लाह की रहमतों, बरकतों, बख्शिशों को जो समेटा है, ये इस बात की खुशी है, ईद उल फितर की खुशी। और ईद उल जुहा की खुशी, ये अशराए ज़िलहज, वो अशराए ज़िलहज जो गुजरा उसमें हज्जाज इकराम ने हज किए, उमरे किए, वो ऐसे हुए जैसे अपनी माँ के पेट से पैदा हुए, और सारे आलम इस्लाम ने भी, ये वो अशराए ज़िलहज के दिन है जिनकी नेकियां और जिनकी रातों की इबादत अल्लाह को पसंद है। उम्मत मुस्लिमा के अफराद ने दिनों में नेकियां की, सदके किए, खैरात किए, तस्बीहात की, रोजे रखे, रातों को क़याम किया, अपने गुनाहों की बख्शिशें और परवाने पाए, तो ये खुशी का मौका है। सुन्नत इब्राहिमी के जरिए को राइज किया जाता है। ईद उज़ुहा की खुशी का मौका है, वो 10 दिन गुजरे अशराए ज़िलहज के, उसके बाद ईद उज़ुहा की खुशी का इजहार है। ये ईदैन हमें सिखाती हैं कि मोमिन अपनी खुशी का इजहार कैसे करता है। हमारे माशरे में खुशी के इजहार के तरीके हैं कि जी घरों को सजा लीजिए, चरागा कर लीजिए, ढोल तमाशे बजा लीजिए, फेस पेंटिंग कर लीजिए, मौसीकी बजा लें, नाच गाना कर लेंगे, बहुत ज़्यादा अच्छा खा लें, पी लें, पहन लें, महंगे महंगे डिजाइनर जोड़े बना लें। यह हमारे माशरे में खुशी का तरीका है। ईद उल फितर और ईद उल जुहा में खुशी का तरीका क्या है? अल्लाह कुरान में सिखाता है, सूरह कौसर, जब कसरत नेमत मिली, कितनी खुशी का मौका है, तो क्या तरीका सिखाया गया? फसल्ली लिरब्बी का वन्हर, नमाज पढ़ें और कुर्बानी दें। सूरह नसर में इतनी बड़ी फतह की खुशखबरी, फतह मक्का की खुशखबरी, क्या तरीका सिखाया गया? फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर। तो ईदैन के तरीके और ईद के त्यौहार में खुशी का तरीका क्या है? फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर, नमाज पढ़ी जाएगी। जिस्मानी इबादत होंगी, नमाज होगा, तकबीरात होंगी, जिक्र होगा, इस्तग़फार होगा, इज्तिमाई दुआएं होंगी, और फिर कुर्बानी होगी, माली कुर्बानी, माली इबादतें और जिस्मानी इबादतें। ये मोमिन की खुशी का तरीका। मोमिन तो खुशी तब होता है जब अल्लाह राजी होता है, तो मोमिन राजी होता है। जब अल्लाह खुश होता है तो मोमिन खुश होता है। अल्लाह को खुश करके मोमिन खुद खुश होता है, अल्लाह को राजी करके वो खुद राजी होता है। तो मोमिन की खुशी का तरीका क्या है?
वो जिस्मानी इबादत करता है, वो माली इबादत करते हैं, और यही हमारी इबादत और हमारी जो ईदैन का तरीका है, जिस्मानी इबादत की जाती हैं, चल के जाते हैं, तकबीरात पढ़ते हुए जिक्र करते हुए जाते हैं, वहाँ पे नफल नमाज पढ़ते हैं, खुतबा सुनते हैं, इस्तफार करते हैं, दुआएं पढ़ते हैं, और फिर ईद उल फितर में आके कुर्बानी माली इबादत जो है वो अपने सदका फितर की शक्ल में पहले करते हैं, और ईद उल जुहा में अपने जानवरों की कुर्बानी की शक्ल में करते हैं। तो ये है वो खुशी और ईद मनाने का तरीका और त्यौहार। बाब नंबर एक, ईद के दिन बर्चियों और ढालों से जहाती मशकें करना। हदीस नंबर 527 हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए, उस वक्त मेरे यहाँ दो लड़कियाँ बैठी हुई थीं और जंगे बुआस के गीत गा रही थीं। आप मुंह फेर कर लेट गए। इतने में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला तशरीफ लाए तो उन्होंने मुझे डांट कर कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर ये शैतानी आवाज़ें। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ मुतवज्जे होकर फरमाया, इन्हें छोड़ दो। फिर जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला गाफिल हुए तो मैंने उन लड़कियों को इशारा किया कि वो चली जाए। ईद का मौका है, पीछे भी हमने देखा था कि वो बर्चे वाले जो हैं वो ढालों के साथ अपनी जिहादी मशकें कर रहे थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी के सहन में जो ये जिहादी मशकें और वो खेल हो रहा था आपने हज़रत आयशा को दिखाई थी। गोया वहाँ से भी ये पता चलता है कि ईद के दिन खेलना कूदना और ख़ुशी के इजहार का तरीका किया जा सकता है, ये शरई तौर पर गलत नहीं है। हयात तैयबा से वाक़ियात मिलते हैं, ईद के दिन खेलकूद हो भी सकती है और खेलकूद को देखा भी जा सकता है। ये खुशी मनाने का दिन है। हमारा दिन दीन जो है ये कोई किल जॉय और लोगों को हंसने खेलने से मना करने का तरीका नहीं सिखाता है। और फिर यहाँ पर जो वाक्या बताया जा रहा है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो वो बच्चियाँ जो हैं वो जंगे बुआस के कुछ गीत गा रही थी। हज़रत अबू बकर ने मना किया, इसका मतलब ये है कि वालिद जो है वो अपनी बेटी के घर आ सकते हैं, वालिद अपनी बेटी को खफा होकर नाराज़ होकर डांट सकते हैं शौहर की मौजूदगी में भी। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बच्चियों को जो वो गीत गा रही थी उनको रोकने से मना किया। गोया दिस वाज परमिसिबल। और ईद के दिन ये सब कुछ दिल लगी और दिलजोई और एंटरटेनमेंट के लिए करना जायज़ है। इस वाक़े को और एक और शादी के मौके के वाक़े को लोग जवाज बना के मौसीकी और गाने बजाने का जवाज हयात तैयबा से इसको अखज करते हैं। असल में इसको मौसीकी और गाने बजाने का जवाज बनाने से पहले ये समझ लीजिए कि गाना गा कौन रही हैं, छोटी छोटी नाबालिग बच्चियां हैं, बजा क्या रही हैं, ये दफ बजा रही हैं, और गा क्या रही हैं, जंगे बुआस के कौमी तराने, अपने बहादुरों अपने जुर्रत के जो अपनी तारीख के किस्से अशार हैं उस पर मबनी वो अशार पर गाने गा रही हैं। ये मौसीकी की लिमिट है। अगर आप देखें तो इस्लाम में लाहवल हदीस सूरा लुकमान में हम इंशाल्लाह किसी और मौके पर दौरा कुरान में भी आपने सुनी होगी कि हर गाना बजाना जो है कि वो हराम है, वो मना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस के अल्फाज हैं कि जो शख्स किसी गाने बजाने वाली की लौंडी की महफिल में बैठेगा, मुगनिया औरत की महफिल में बैठेगा और उसका गाना सुनेगा तो कयामत के दिन उसके कानों में पिघला हुआ सीसा डाला जाएगा। और जब सूरह लुकमान में लहवल हदीस का मतलब पूछ कर कहा गया कि उसके लिए बहुत बड़ा उसको उसकी बहुत बड़ी वईद अजाब की दी गई, तो जब पूछा गया कि लहवल हदीस क्या है तो मुफस्सिरीन कुरान ने फरमाया, हुवा वल्लाहुल गिना, कि लहवल हदीस से मुराद तो गाना बजाना है। तो गाना बजाना, हदीस ने यह वाज़े तौर पर फरमा दिया कि गाना बजाना जो औरतें हैं लौंडियों को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाने बजाने की तालीम देना हराम किया, और गाने बजाने की चीज़ों वाली लौंडियों को ख़रीदना और बेचना जो है उसको भी हराम किया गया। आज लौंडियों को नहीं सिखाई जाती और लौंडियों को नहीं ख़रीदा बेचा जाता, लेकिन आज म्यूज़िक और ये जो इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं इनके बेचने और ख़रीदने का सारा कारोबार इन अहादीस की रूह से क्या होगा, हराम होगा, और इसका करना कबीरा गुनाह होगा। इतनी वाज़े अहादीस के बावजूद इस किस्म के वाक़ियात को जवाज़ बनाया जाता है। असल में याद रखिएगा कि इस्लाम में हमारे यहाँ जो गाने हैं बुनियादी तौर पर उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो आलाते मौसीकी और दूसरा उसमें शेर व शायरी होती है। हर किस्म के गानों बजानों में आलाते मौसीकी के हवाले से ये वाज़े तौर पर हमें पता चलता है कि इस्लाम में वो आलाते मौसीकी जो एक तरफ से बंद हैं, सिंगल साइडेड वो बंद हैं, उनको जैसे दफ है और
और जैसे थाल वगैरह बजाया जाता है उनके बजाने की तो इजाज़त है, लेकिन वो आलाते मौसीकी जैसे ड्रम है, ढोल है, जिनमें जिनकी बीट के अंदर एक एको है, एक रेजोनेंट टोन है, उनको बजाना और उनको इस्तेमाल करना मना है। तो सिर्फ वन साइडेड आलाते मौसीकी को इस्तेमाल करना जायज़ है, क्योंकि ये बच्चियां दफ बजा रही हैं। और दूसरी बात है कि आज हमारे जो सारे मौसीकी और गाने बजाने के जो अशआर हैं वो बेहयाई, वो फहाशी, वो इश्क और आशिकी के किस्सों पर मबनी है, वो हराम है। उनके लिए हदीस के अल्फाज आपने उस दिन भी सुने थे कि तुम्हारा पेट शेरों से भर जाए, इससे बेहतर है कि वो पीप से भर जाए। ये अशार जो हैं ये हराम है। अलबत्ता हाँ, अगर कोई कौमी तराने हैं, कोई बहादुरी और जुर्रत के तराने हैं, तो उनको गाना जायज़ है जिसमें अल्फाज दुरुस्त हैं और जिनमें आलाते मौसीकी। तो इस वाक़े में वो सारी चीज़ें शरीयत की हदूद के अंतर है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना नहीं फरमाया था। इससे कहीं किसी शक्ल में आज कल की मौसीकी का जवाज़ नहीं निकाला जा सकता। बाब नंबर 2, ईदुलफितर के दिन नमाज के लिए निकलने से पहले कुछ खा लेना। हदीस नंबर 328, हज़रत अनस रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदुलफितर के दिन जब तक चंद खजूरें तनावल न फरमा लेते नमाज के लिए ना जाते, और उन्हीं से रवायत है कि आप ताक अदद में खजूरें खाते थे। इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ईदुलफितर से पहले बताई जा रही है। ईदुलफितर से पहले रमज़ान का महीना गुजरा है और पिछले 29-30 दिन सारे के सारे लोग जो है वो सहरी के वक़्त से लेकर तो इफ्तार के वक़्त तक रोज़ा रखने की कैफियत में है। तो इस दिन जिस दिन ईद का दिन है फिर उस दिन खाली पेट आप तशरीफ़ नहीं ले जाते थे, आप खजूरें खाते थे। वैसे भी कोई मीठी चीज़ खाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वैसे भी मीठा बहुत पसंद था। खजूरें खाएंगे तो सुन्नत के ज्यादा करीब तरीन होगा, लेकिन अगर खजूरें मुयस्सर ना हो तो बहरहाल कोई मीठी चीज, कोई खीर, कोई शरबत वगैरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है। खजूरों का इस्तेमाल करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के करीब तरीन होगा। और वैसे भी आपने घर में खजूर रखने की ताकीद फरमाई। आपने फरमाया, आयशा, जिस घर में खजूर नहीं वो घर फकीर है। तो गोया आपने घरों में इस चीज़ को पसंद फरमाया। और आपने ये भी फरमाया कि अगर रात को कुछ ना भी खाओ तो क्या करो, कम से कम खजूर ज़रूर खा लो। और ये बहुत ही मेडिकल सी बात है कि ब्लड शुगर लेवल जो ड्रॉप करने से ये खजूर रोक देती है। बाब नंबर 3, ईद उल अज़हा के दिन खाने का बयान। हदीस नंबर 529, हज़रत बिरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुतबा इरशाद फरमाते सुना। आपने फरमाया, आज के इस दिन में पहला काम, ईद उल अज़हा के दिन में पहला काम जो हम करेंगे वो ये कि हम नमाज पढ़ेंगे, फिर वापस जाकर कुर्बानी करेंगे। तो जिसने ऐसा किया उसने हमारे तरीके को पा लिया। ईद उल फितर के दिन में आप पहले खाकर तनावल फरमा के जाते थे, नमाज पढ़ते थे, और उसके बाद नमाज पढ़ते थे, खाने के बाद नमाज पढ़ते थे। ईद उल फितर पर जो सदकाए फितर दिया जाता था वो नमाज से पहले दिया जाना हदीस से साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सदकाए फितर अपनी ईद की नमाज से पहले दिया उसका सदकाए फितर अदा हो गया, लेकिन जिसने उसको नमाज के बाद दिया उसके लिए क्या है, उसके लिए फिर वो आम सदका होगा। लेकिन इसके बिल्कुल बरखिलाफ ईद उज़ुहा के दिन, चूंकि अभी पिछले दिनों में रमज़ान का महीना नहीं गुजरा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बग़ैर कुछ खाए तशरीफ़ ले जाते थे 10 ज़िलहज को, आप ईद की नमाज से पहले बग़ैर कुछ खाए तशरीफ़ ले जाते थे और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा करते थे, वापस आकर कुर्बानी की जाती थी, इस कुर्बानी के गोश्त को आप तनावल फरमाते थे। और आपने फरमाया, ये मेरी उस दिन की इफ्तार है। तो अगर इस अंदाज में 10 ज़िलहज वाले दिन अमल अपनाया जाए तो ये मसनून होगा, ये उस दिन का रोज़ा शुमार होगा। लेकिन ये उस शख्स के लिए होगा जो अपनी कुर्बानी को जल्द अज जल्द कर सकता है। वरना अगर आपके घर में ये मामला और एहतमाम नहीं है तो बेजा कि अपने आप को और अपने घर वालों को मुशक्क़त में मत डालें। हदीस नंबर 530, हज़रत बिरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद उज़ुहा में नमाज के बाद हमारे सामने खुतबा इरशाद फरमाया तो कहा, जो शख्स हमारे जैसी नमाज पढ़ेगा और हमारे जैसी कुर्बानी करेगा तो उसका फरीज़ा पूरा हो गया, और जिसने नमाज से कबल कुर्बानी कर ली तो वह नमाज से पहले होने की बिना पर कुर्बानी नहीं है। इस पर हज़रत बिरा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماموں جناب ابو بردہ بن نیار نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تو اپنی بکری نماز سے پہلے ہی ذبح کر دی، کیونکہ میں نے سمجھا کہ آج چونکہ کھانے پینے کا دن ہے، اس لیے میری خواہش تھی کہ سب سے پہلے میرے ہی گھر میں بکری ذبح کی جائے، اس بنا پر میں نے اپنی بکری ذبح کر دی اور نماز کے لیے آنے سے پہلے کچھ ناشتہ بھی کر لیا۔ آپ نے فرمایا، تمہاری بکری تو صرف گوشت کی بکری ٹھہری، یعنی قربانی نہیں ہوئی۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پاس ایک بھیڑ کا بچہ ہے جو مجھے دو بکریوں سے زیادہ عزیز ہے، تو کیا وہ میری طرف سے کافی ہو جائے گا؟ آپ نے فرمایا، ہاں، لیکن تمہارے سوا اور کسی کو کافی نہیں ہوگا۔ بہت سی باتیں اس واقعے سے پتہ چل رہی ہیں، ایک تو یہ کہ عید کی نماز جو ہے وہ پہلے پڑھی جاتی ہے، خطبہ بعد میں ہوتا ہے، اور عید کی نماز اور خطبے کے بعد واپس اپنے گھر میں جا کے قربانی کی جاتی ہے۔ جیسے صدقہ فطر جو ہے وہ نماز سے پہلے دینا ضروری ہے عید الفطر کا، لیکن عید الضحیٰ کے دن جو قربانی ہے، عید الضحیٰ کے دن جو قربانی ہے وہ نماز کے بعد کرنا حدیث اور سنت کی تاکید سے ثابت ہے۔ ایک اور حدیث سے یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قربانی کی استطاعت کے باوجود قربانی نہیں کرتا، اسے چاہیے کہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے۔ اور اسی طرح ایک اور حدیث میں بتایا گیا کہ جو شخص اپنی عید کی نماز سے پہلے قربانی کر لے گا، اس کی قربانی نہیں ہے، یہ اس کے لیے صدقہ ہے۔ تو یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی نے کہا کہ اب وہ تو میں نے بکری ذبح کر دی، تو وہ چھوٹا بچہ میں کر دوں؟ آپ نے فرمایا کہ تم کر لو، لیکن جیسے ہم قربانی کی شرائط آگے پڑھیں گے، عام لوگوں کے لیے اس کی اجازت نہیں ہے۔ باب نمبر 4، عیدگاہ میں ممبر کے بغیر جانا۔ حدیث نمبر 531، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن عیدگاہ تشریف لے جاتے تھے، تو پہلے جو کام کرتے تھے وہ نماز تھی، اس کے فراغت کے بعد آپ لوگوں کے سامنے کھڑے ہوتے، لوگ اپنی صفوں میں بیٹھے رہتے، تب آپ انہیں نصیحت اور تلقین کرتے، اچھی باتوں کا حکم دیتے، پھر آپ اگر کوئی آپ کو لشکر بھیجنا ہوتا تو تیار کرتے، یا جس کام کا حکم دینا ہوتا دیتے، پھر آپ گھر واپس لوٹ آتے۔ حضرت ابو سعید فرماتے ہیں کہ اس کے بعد بھی لوگ ایسا ہی کرتے تھے، یعنی پہلے نماز اور پھر خطبہ، یہاں تک کہ میں مروان کے ساتھ عید الضحیٰ یا عید الفطر میں گیا، وہ اس وقت مدینہ کا حاکم تھا، تو جب ہم عیدگاہ پہنچے تو ایک ممبر وہاں رکھا ہوا تھا جو قصیر بن سلط نے تیار کر رکھا تھا۔ مروان نے اچانک چاہا کہ نماز پڑھنے سے پہلے اس پر چڑھے، تو میں نے ان کا کپڑا کھینچا، کیوں؟ کیونکہ یہ سنت کے خلاف تھا، لیکن اس نے مجھے جھٹک دیا اور ممبر پر چڑھ گیا، اسے نماز سے پہلے خطبہ دیا، تو میں نے اس سے کہا، اللہ کی قسم، تم لوگوں نے سنت نبوی کو بدل دیا۔ اس نے کہا، جناب ابو سعید خدری، وہ بات جاتی رہی جو تم جانتے ہو، میں نے جو کہا، اللہ کی قسم، میں جو جانتا ہوں وہ اس سے کہیں بہتر ہے جسے میں نہیں جانتا۔ اس پر مروان گویا ہوا، بات دراصل یہ ہے کہ لوگ ہمارے خطبے کے لیے نماز کے بعد نہیں بیٹھتے، لہٰذا میں نے خطبے کو نماز سے پہلے کر دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ کہ پہلے نماز پڑھی جائے گی، پھر خطبہ، اور اس میں وعظ و نصیحت، فکر آخرت اور دنیاوی مسائل کو ڈسکس کیا جائے گا۔ اور یہاں پہ یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ اگر کوئی حاکم یا کوئی بھی امام خلاف سنت کام کرے تو اس کو روکنا ہے، یہ نہیں ان المنکر ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ کہ کتنی آزادی رائے یہاں پر نظر آ رہی ہے، اور وضاحت کس کو بنایا جا رہا ہے؟ حدیث کو۔ باب نمبر 5، عید کے لیے پیدل یا سوار ہو کر جانا اور خطبے سے پہلے نماز ادا کرنا۔ حدیث نمبر 532، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، نہ عید الفطر کی اذان ہوتی تھی اور نہ ہی عید الاضحیٰ کی۔ ایک اور حدیث میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دو دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی اور نہ اذان پکاری گئی تھی اور نہ اقامت پکاری گئی تھی، اور نماز خطبے سے پہلے پڑھی گئی تھی۔ گویا اس میں اذان اور اقامت کے نہ ہونے کا تذکرہ آ رہا ہے صحیح حدیث میں۔ باب نمبر 6، نماز عید کے بعد خطبہ دینا۔ حدیث نمبر 533، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ میں نے عید کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پڑھی، یہ سب حضرات خطبے سے پہلے نماز عید پڑھتے تھے۔ باب نمبر 7، ایام تشریق میں عبادت کرنے کی فضیلت۔
حدیث نمبر 534، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی اور دن میں عبادت ان 10 دنوں میں عبادت کرنے سے افضل نہیں۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا کہ جہاد بھی نہیں؟ آپ نے فرمایا جہاد بھی نہیں، ہاں وہ شخص جو جہاد میں اپنی جان اور مال کو خطرے میں ڈالتے ہوئے نکلے اور پھر کوئی چیز لے کر واپس نہ لوٹے بلکہ اپنی جان اور مال قربان کر دے۔ یہ کون سے 10 دنوں کا تذکرہ ہے؟ یہ اشرائے ذلحج، 10 دن پہلے 10 دن ذلحج کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ فجر میں ولیال عشرن ان کی قسم کھائی ہے، وہ 10 راتیں۔ 10 راتوں سے مراد جو ہے وہ اشرائے رمضان آخری اس کی راتیں نہیں ہیں، کیونکہ آپ نے فرمایا تھا کہ لیلۃ القدر کو رمضان کے آخری اشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو اور وہ 10 نہیں بنتی اس حساب سے۔ تو یہ جو 10 راتوں کی قسم اللہ نے سورہ فجر لیال عشرن کی قسم کھائی ہے، یہ سب عشرہ ذلحج کی 10 راتیں ہیں، یہ وہ 10 راتیں اور دن ہیں جن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کسی دن کی نیکی اور کسی رات کی عبادت ان 10 دنوں کی نیکی اور عبادت سے زیادہ پسند اور محبوب نہیں ہے۔ تو لہٰذا دن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کے کام کیا بتائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قصر سے تکبیرات پکارنے کی تاکید فرمائی، اور پھر اسی طرح آپ نے فرمایا کہ ان دنوں میں قصر سے تسمیح، تحمید، تحلیل اور تکبیر، یعنی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تیسرا کلمہ پکارنا، تکبیرات پکارنا جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی ذکر الہی کی تاکید کی، پھر دعاؤں کی اور استغفار کی تاکید کی، اور پھر کچھ صدقہ خیرات کرنے کا بھی تذکرہ ہمیں ان دنوں میں ملتا ہے، اور پھر ہر قسم کی نیکیاں، فاستبقوا الخیرات، یہ وہ دن ہے جن میں نیکیوں کیا، اور روزہ رکھنا پہلی سے لے کر 10 تاریخ، 10 تاریخ کے روزے کا تذکرہ میں نے ابھی سنت کے مطابق آپ کو کیا، پہلے سے لے کے 9 تاریخ کے روزے جو ہیں وہ رکھنا حدیث سے ثابت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر روزے رکھنے ہیں تو پہلی تاریخ کا روزہ رکھیں گے ہی تو بعد میں روزے رکھ سکتے ہیں، یہ نفل روزے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں، جتنے کوئی رکھ سکتا ہے اپنی جسمانی استطاعت کے مطابق، کوئی پہلا، دوسرا، چوتھا، 2 رکھ سکے، 3 رکھ سکے، 1 چھوڑ کر 1 رکھ سکے، پیر اور جمعرات کا رکھ سکے، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ 9 ذی الحج کا روزہ، یوم عرفہ کا روزہ، اور یہ بھی یاد رکھیے کہ 9 ذی الحج ہماری وہ نہیں ہے جو وہاں پہ سعودی عربیہ اور حجاج اکرام کی ہے، ہماری تاریخیں جو ہیں، ہماری لیلۃ القدر کی تاریخیں رمضان میں، اور یہ ہماری عرفہ کی تاریخ، اور ہماری جو 9 اور 10 محرم کے روزوں کی تاریخ ہے، وہ ہماری اپنی لوکل سائٹنگ آف دا مون یا ہماری اپنی رؤیت حلال کے حوالے سے ہیں۔ تو لہٰذا جو ہماری لوکل 9 ذی الحج کی تاریخ ہے وہ ہمارا یوم عرفہ ہوگا، اس دن کے روزے کے لیے حدیث کا وعدہ ہے کہ وہ ایک پچھلے اور اگلے سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ تو کوئی نہ بھی رکھ سکے تو 9 ذی الحج کا روزہ ضروری ہے، تمام کرنا بہت ہی پسندیدہ ہے، اور یہ ذلحج کے روزے جو ہیں وہ اپنے پچھلے قضا روزوں کے کفارے کی شکل میں بھی ادا کیے جا سکتے ہیں، اور راتوں کو عبادت کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید بھی، اور صحابہ اکرام کا طریقہ تو یہ ہے کہ ہمیں کچھ کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ اکرام ایک دوسرے کو تاکید کرتے تھے کہ ذلحج کی ان 10 راتوں میں اپنے گھروں کے چراغ گل نہ کرو۔ اللہ ہم سب کو ان چیزوں کو سمجھنے اور اپنی زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باب نمبر 8، ایام منا اور میدان عرفات کو جاتے ہوئے تکبیریں کہنا۔ حدیث نمبر 535، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے لبیک پکارنے کے بارے میں پوچھا گیا، تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ کس طرح کرتے تھے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ لبیک کہنے والے لبیک کہتے تھے تو اسے منع نہیں کیا جاتا تھا، اور اسی طرح تکبیریں کہنے والے تکبیر کہتے تھے تو ان پر بھی کوئی اعتراض نہیں ہوتا تھا۔ باب نمبر 9، قربانی کے دن عیدگاہ میں اونٹ یا کوئی جانور ذبح کرنا۔ حدیث نمبر 536، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ یا کسی جانور کی قربانی عیدگاہ میں کیا کرتے تھے، اور ویسے بھی جانور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے دستے مبارک سے قربان کرنا جو ہے وہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے۔ باب نمبر 10، عید کے دن واپسی پر راستہ بدلنا۔
हदीस नंबर 537 हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईद का दिन होता तो रास्ता तब्दील करते, यानी एक रास्ते से जाते तो वापसी के वक्त दूसरा रास्ता इख्तियार करते। इसका मकसद यह था कि सोशल इंटरेक्शन ज़्यादा हो जाए, ज़्यादा लोगों से मुलाकात हो जाए और ज़्यादा फ़र्क फ़र्क रास्ते हमारे लिए गवाही भी दे। हदीस नंबर 538 हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की हबशियों से मुतालिक रवायत पहले गुजर चुकी है, इसमें इतना इजाफा है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया जब उमर रज़ी अल्लाह तआला ने उन्हें झिड़का यानी हबशियों को कहा कि तुम यहाँ पे क्यों काम कर रहे हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्हें रहने दो, ए बनी अरफदा आराम और सुकून से खेलो। गोया खेल कूद करना, हंसी मजाक करना जो है वो ईद के दिन में जायज़ है। गोया अगर हम मुख्तसरन दोहरा लें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदुल्फितर के दिन मीठी चीज़ तनावल फरमाते थे, ईदुज़ुहा को कोई चीज़ खाए बगैर तशरीफ़ ले जाते थे, इससे पहले गुसन करना, हत्तुल इम्कान पाकी और तहारत हासिल करना, अच्छे साफ सुथरे बावकार कपड़े पहनना, नया कपड़ा पहनना ईद के दिन कोई ख़ास हदीस की ताकीद और सुन्नत से साबित नहीं है, लेकिन जो अपने कपड़े हैं उनमें से बेहतरीन कपड़ों की ताकीद अलबत्ता ज़रूर है। जाते हुए एक रस्ते से जाना, तकबीरात पुकारते हुए जाना और वापसी पे दूसरे रास्ते से वापस आना, पहले नमाज पढ़ी जाती थी फिर खुतबा दिया जाता था, ना अजान है ना अकामत है, और उसके बाद हमें पता है कि इज्तिमाई दुआओं का तस्करा भी मिलता है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के हवाले से पता चलता है कि ईदैन की नमाज में 12 जायद तकबीरें हैं, पहली रकत में कुरान की तलावत के बाद 7 रकतें और दूसरी रकत में 5 तकबीरें जायद हैं, और ये इसको मालिक ने रवायत की है। और वैसे हमें मुस्नद अहमद में वाइल बिन हिजर रजी अल्लाह तआला की रवायत से हमें पता चलता है कि इन जायद तकबीरों पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ भी उठाते थे। और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से मुस्लिम में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप ईद की नमाज़ के लिए निकलते थे तो आप 2 रकतें अदा करते थे, लेकिन ना उससे पहले कोई नफल अदा करते थे ना उसके बाद कोई नफल अदा करते थे, और ईद की नमाज की रकतें 2 ही हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से निसाई में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ईदुज़ुहा की 2 रकतें हैं, ईदुल्फितर की नमाज की 2 रकतें हैं, मुसाफिर की नमाज की 2 रकतें हैं, जुमे की नमाज की 2 रकतें हैं, और ये 2 मुकम्मल नमाज हैं और ये कम नहीं है। तो गोया ये ईद की नमाज के हवाले से तरीका, और मेरा ख्याल है अगर मैं मुख्तसरन दोहरा लूं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईद के दिन की एक और बहुत बड़ी सुन्नत, अपनी खुशी में दुखों लोगों के दुखों और दुखी और परेशान लोगों के गमों को बांटना, ये भी खुशियां बांटना, ये असल में कौमी त्यौहार और हमारे खुशी मनाने का तरीका है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो वाक़िया कि आप ईदगाह से वापस तशरीफ ला रहे थे तो गली के कोने पर एक छोटा सा बच्चा जो है वो फटे पुराने कपड़े पहन के जब बैठा हुआ है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, बेखबरी तो है ही नहीं, इतनी मसरूफियत के बावजूद आप उस यतीम बच्चे के पास तशरीफ ले जाते हैं, उसके रोने की वजह पूछते हैं, वो अपनी रुदाद सुनाता है और फिर वो बताता है कि कैसे मेरा वालिद फौत हुआ और मेरी माँ ने दूसरा निकाह किया, मेरे बाप ने फिर मुझे घर से निकाला और अब मैं बेयारों मददगार हूँ, ना घर है ना कपड़े हैं ना खाना है ना माँ है ना बहन भाई है, और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिपट जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ईद का दिन है और ये ईद का पैगाम है उसवा हसना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आप इस बच्चे के सर पर शफकत से हाथ फेर के इसको अपने जिस्म अकदस के साथ लिपटा हुआ आप उसको लेकर अपने घर तशरीफ ले जा रहे हैं और फरमाते हैं, क्या तुम चाहोगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे वालिद, आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तुम्हारी वालिदा और हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला वो तुम्हारे भाई हों, अपने घर तशरीफ़ ले गए, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया कि इसको खिलाओ, इसको पहनाओ, इसको अच्छा लिबास दो। और ये वो सुन्नत है जो मुझे और आपको याद रखनी है। अल्लाह हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को समझने, पढ़ने और अपनी ज़ाती ज़िंदगी में राइज करने की तौफीक अता फरमाए। किताबुल वित्र, वितर का बयान। वितर का मतलब मादा, वाओ, ता, रॉ। वतरा का मतलब है ताक, ऑड, और इसका मतलब है वक्फा करना। इस हवाले से वितर उस नमाज को कहते हैं कि जिसकी रकतों की तादाद ताक है और जिसको इशा और फजर की नमाज के वक्फे में अदा किया जाता है।
वितर के बारे में हमें कुछ बातें, मैं अहदीस पढ़ने से पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट उसकी समरी मैं आपको कुछ थोड़ी सी पहले बताऊंगी ताकि अहदीस पढ़ेंगे तो समझ आती जाएगी, लेकिन बुनियादी बातें जो हमें इसके हवाले से जाननी ज़रूरी हैं कि क्या वितर फ़र्ज़ है या वाजिब है, इसकी शरई कैफियत क्या है। अच्छा जनाब, ये भी मैं वाजे करती जाऊँ कि फ़र्ज़ वाजिब सुन्नत में क्या फ़र्क है। हर वो चीज़ जिसका हुक्म अल्लाह सुबहाना ताला ने कुरान में दे दिया, अकीमुस्सलाता, आतुज़्ज़काता, वरकऊ मअर्राकईन, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, रकू करने वालों के साथ रकू करो, ये सब क्या है? ये हुक्म खुदाबंदी। तो जब कोई हुक्म कुरान में आ जाता है तो वो फ़र्ज़ और फरीज़ाए दीन हो जाता है। इसको छोड़ने का शरीयत में कोई तसव्वुर नहीं है, इसको छोड़ना गुनाह है, और इसको छोड़ने वाले के लिए कयामत के दिन हिसाब, सज़ा, जज़ा के मामले का इम्कान भी है। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबे यसीरा। इसके बाद वाजिब। वाजिब वो शरीयत का हुक्म है, वो शरीयत का अमल है जिसका हुक्म कुरान में मौजूद नहीं है। यानी अल्लाह ने वाज़े तौर पर उसका हुक्म कुरान में तो नहीं दिया, लेकिन उसको छोड़ने का तसव्वुर नहीं है, उसको छोड़ना गुनाह भी है, और उसके छोड़ने पर कयामत के दिन हिसाब किताब मुआवजे और सजा का इम्कान भी है। फ़र्क सिर्फ वाजिब और फ़र्ज़ में सिर्फ ये है कि फ़र्ज़ कुरान में मज़कूर है और कुरान का हुक्म है, लेकिन वाजिब का हुक्म कुरान में नहीं है। बाकी मामला फ़र्ज़ और वाजिब के बिल्कुल एक जैसे। इसके बाद अगला दर्जा सुन्नत मौकदा। सुन्नत मौकदा वो अमल है जिसका तस्करा कुरान में तो नहीं है, लेकिन वो अमल जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी जिंदगी में कभी तर्क ही नहीं किया, आपने कभी छोड़ा ही नहीं उस अमल को, उस अमल को सुन्नत मौकदा कहते हैं। मसलन अगर हम देखें तो नमाज की कुछ रकतें ऐसी हैं जो सुन्नत मौकदा हैं, और आपने हमेशा, जैसे फजर की दो सुन्नतें जो हैं वो सुन्नत मौकदा हैं, जुहर की जो पहली चार सुन्नतें हैं मौकदा हैं, मगरिब की चार दो सुन्नतें मौकदा हैं, तो नमाजों की कुछ सुन्नतें मौकदा हैं। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के महीने में कुरान का दौर किया, आपने रमज़ान के महीने में क़यामुल लैल किया, इसी तरह आपने दाढ़ी आपने रखी, ये सब क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुअक्कदा सुन्नतें हैं जिनको आपने हयाते तैयबा में कभी तर्क नहीं किया। इनको छोड़ देना गुनाह तो नहीं होगा, और इन पे सवाल जवाब और हिसाब का इम्कान भी नहीं है, लेकिन असल बात यह है कि अगर नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हबीब खुदा हैं, जिनके लिए इतने बड़े वादे हैं बख्शिश के और जिनके दर्जात इतने बुलंद हैं, अगर उन्होंने नहीं छोड़ा तो फिर मैं और आप छोड़ के कहाँ जाएंगे, हमारा क्या मामला होगा? इसलिए सुन्नत मौकदा को भी तर्क करने का तसव्वुर हमें अपनी जिंदगी से निकाल देना है। इसके बाद अगली कैटेगरी सुन्नत गैर मौकदा है। ये वो सुन्नतें हैं जो आपने कभी की और कभी नहीं की। मसलन अगर हम देखें तो जो असर की चार रकतें हैं वो सुन्नत गैर मौकदा है। तो गैर मौकदा सुन्नतें चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कभी पढ़ी और कभी नहीं पढ़ी, कभी की और कभी नहीं की, तो फिर ऐसी सुन्नतें कभी छोड़ी भी जा सकती हैं, इनको छोड़ना गुनाह भी नहीं होगा, और इन पर मुआवजे हिसाब किताब और सजा का इम्कान भी नहीं होगा इंशाल्लाह। इसके बाद अगला अमल नफल। नफल वो जो जायद है, नाफिला है, ज़रूरत से जायद है, इनका अजर ज़रूर है, इनका सवाब ज़रूर है, लेकिन इनको छोड़ना गुनाह नहीं है, और उनको छोड़ने पर कोई सजा और जजा भी नहीं है, किसी किस्म का हिसाब भी नहीं है। एक और टर्म हम इस्तेमाल करते हैं मुस्तहिब। मुस्तहिब वो होता है जो अल्लाह सुबहाना ताला को महबूब है, पसंदीदा है, इसका अजर है, ये अफजल है, इसकी फजीलत है, और इसका अजर और सवाब है। इसको अगर कोई करेगा तो उसको नेकी और सवाब मिलेगा, लेकिन अगर वो छोड़ देगा तो क्या है, उसको गुनाह नहीं होगा और उसको सजा नहीं मिलेगी। तो ये डिफरेंट कैटेगरीज है। वितर के हवाले से अब समझ लीजिए कि वितर की शरई नौयत, वितर के हुक्म की शरई नौयत क्या है। ये बात मैं बात टर्म बहुत दफा इस्तेमाल करूंगी कि इस हुक्म की, इस अमल के हुक्म की शरई नौयत क्या है। इसका मतलब होगा कि क्या ये फर्ज है, ये वाजिब है, ये सुन्नत मौकदा है या सुन्नत गैर मौकदा है या नफर, ये है शरई नौयत उसके हुक्म की। वितर इमाम अबू हनीफा के नजदीक वितर वाजिब है, लेकिन बाकी तीनों आयमा के नजदीक वितर सुन्नत मौकदा है।
इमाम अबू हनीफा वितर को जो वाजिब करार देते हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को जवाज बनाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने इन पांच नमाजों के अलावा एक और नमाज यानी वितर तुम्हारे लिए फर्ज की है, इसको इशा से लेकर सुबह सादिक तक किसी वक्त अदा करो। और फिर एक और हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमाम बुखारी इसको जवाज बना के वाजिब करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स वितर से सो जाए या भूल जाए तो उसे चाहिए कि इसको अदा कर ले। तो इमाम अबू हनीफा के नज़दीक वितर वाजिब है, बाकी आइमा के नज़दीक वितर सुन्नत मुअक्कदा है। चूंकि इमाम अबू हनीफा के नज़दीक वाजिब है तो वो वितर को कज़ा में भी अदा करते, नमाज कज़ा में भी अदा करने के कायल हैं और असर नमाज में भी अदा करने के कायल हैं, लेकिन बाकी तीनों आइमा इकराम वितर को कज़ा नमाज या कसर नमाज में अदा करने के कायल नहीं है। ये तो वितर के हुक्म की शरई नौयत। उसके बाद वितर की रकतें और वितर की अदायगी का तरीका। हनफी तसव्वुर में वितर की रकतों की तादाद तीन और इन तीन रकतों को दो अत्ताहियात और एक सलाम के साथ अदा करना इमाम अबू हनीफा की राय के मुताबिक है। तीन वितरों को दो अत्ताहियात और एक सलाम के साथ अदा करना ये हनफी राय के मुताबिक है। इसका मतलब क्या है कि इमाम अबू हनीफा ये कहते हैं कि रकतें तीन ही पढ़ी जाएंगी और फिर इनमें दो दफ़ा यानी सेकंड और थर्ड रकत के अंदर अत्ताहियात किया जाएगा और फिर एक ही दफ़ा तीसरी रकत के बाद एक सलाम फेरा जाएगा, और यही वो तरीका है जो हमारे माशरे में अमूमन पढ़ा जाता है और राइज है। इसके अलावा कुछ और तरीके भी राइज हैं और ये बाकी तीनों आइमा इकराम की राय के मुताबिक हैं। एक तरीका ये कि रकतें तो तीन ही पढ़ी जाएंगी लेकिन दो सलामों के साथ, तीन रकतों को दो अत्ताहियात और दो सलाम के साथ अदा किया जाएगा। मतलब पहले दो रकतें अदा कर ली जाएंगी, दूसरी रकत में तशहुद यानी अत्ताहियात पढ़ने के बाद एक सलाम फेरा जाएगा, फिर उसके बाद एक यानी तीसरी रकत अकेली पढ़ी जाएगी, उसमें दुआए कनूद पढ़ने के बाद दूसरा अत्ताहियात पढ़ के सलाम फेर लिया जाएगा। मैं फिर दोहरा रही हूँ, तीन रकतों को दो अत्ताहियात और दो सलामों के साथ अदा किया जाएगा। इसके अलावा एक और तरीका जो आयमा की राय के मुताबिक है वो तीन रकतों को एक अत्ताहियात और एक सलाम के साथ अदा किया जाएगा, यानी रकतें तीन अदा की जा रही हैं, दूसरी रकत में अत्ताहियात नहीं पढ़ा जाता, तीसरी रकत में अत्ताहियात पढ़ा जाएगा और पढ़ने के बाद एक सलाम फेर लिया जाएगा। तीन रकतों को एक अत्ताहियात और एक सलाम के साथ अदा किया जाए। ये तीनों के तीनों तरीके मुख्तलिफ आयमा की राय के मुताबिक हैं, ये तीनों के तीनों तरीके हदीस और सुन्नत से साबित हैं, इनमें से जो तरीका भी अपना लिया जाए वो सुन्नत के बरखिलाफ नहीं है। असल में मुबाहिसा कुछ यूं है कि कुछ की नज़र में वो हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने वितर की तीन रकतों को मगरिब की रकतों से फ़र्क कर लो। अब फ़र्क करने के लिए इमाम अबू हनीफा के नज़दीक दूसरी रकत का तशहुद छोड़ना फ़र्क करने के लिए ज़रूरी नहीं है। इमाम अबू हनीफा के नज़दीक जब हम तीसरी रकत के अंदर दुआए कनूत पढ़ लेते हैं तो उस दुआए कनूत के पढ़ने से ही हमारी रकतें जो हैं वो मगरिब की रकतों से फ़र्क हो जाती हैं, लेकिन बाकी आयमा इकराम मगरिब की रकतों से वितर को फ़र्क करने के लिए कोई दूसरी रकत में तशहुद नहीं पढ़ते और कोई रकतों को दो सलाम से अदा करके उसको मगरिब से फ़र्क कर लेते हैं। गोया मैं फिर दोहरा रही हूँ कि ये तीनों तरीके आयमा की राय के मुताबिक हैं और तीनों तरीके दुरुस्त हैं और इनमें से कोई तरीका किसी वक्त भी अपनाया जा सकता है। गोया अगर वितर की रकतों में देखें तो तीन से ज़्यादा भी, कभी तीन कभी पाँच कभी सात पढ़ना भी हयात तैयबा में साबित है। अगर वितर की रकतों और अदायगी में फिर अगर मैं आपको समअप कर दूं तो ना उनकी रकतों की तादाद फिक्स्ड है, अलबत्ता होंगी वो ताक, ना उसके अत्ताहियात की तादाद फिक्स्ड है, वो एक या दो हो सकते हैं, और ना ही सलाम की तादाद फिक्स्ड है, वो एक या दो हो सकते हैं। ये सब तरीके दुरुस्त होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
वितर का, तीन वितर में जो तरीका कार नजर आता है वो आप पहली रकत में कयाम में आप पहली रकत में सूरा अल आला पढ़ते थे, दूसरी रकत में आप सूरा अल काफिरून पढ़ते थे और तीसरी रकत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरा अखलास पढ़ते थे कयाम में। और फिर उसके बाद दुआए कनूत के पढ़ने का तरीका ये भी मुतफर्रिक है। जो सबसे ज़्यादा गालिब रूटीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआए कनूत के पढ़ने की है वो वही है जो अमूमन हम लोग भी पढ़ते हैं। वो तरीका क्या है? तीसरी रकत में कयाम के दौरान पहले सूरह फातिहा पढ़ी जाएगी, सूरह इखलास पढ़ी जाएगी, उसके बाद तकबीर पर हाथ उठाने के बाद कयाम में हाथ बांध लिए जाते हैं और दुआए कनूत में से कोई एक दुआ या दो दुआएं पढ़ ली जाती हैं और फिर अल्लाहु अकबर कह के रकू में जाना। ये वो तरीक़ाकार है जब वितर की तीसरी रकत में रकू से पहले दुआए कनूत पढ़ी जाती है। जब रकू से पहले दुआए कनूत पढ़ी जाती है तो हाथ बांध के पढ़ी जाती है और सिर्फ दुआए कनूत ही पढ़ी जाती है। दूसरा तरीका दुआए कनूत पढ़ने का यह है कि तीसरी रकत में सूरा फातिहा और सूरा अखलास पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर कह के रकू में जाएं, रकू की तस्बीह करें, रकू से जब उठें तो समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तोयबन मुबारकन फी, ये सारी तस्बीह करने के बाद हाथ उठा लें। दुआ की शक्ल में रकू के बाद तस्बीह करने के बाद हाथ उठाकर फिर दुआए कनूत पढ़ी जाए और इसके साथ दूसरी दुआएं भी पढ़ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। तो गोया दुआए कनूत के दो तरीके हैं जो अमूमन आपने सबसे ज़्यादा अपनी रूटीन में आपकी गालिब रूटीन रही और वही रूटीन हमें भी अडॉप्ट करनी है कि रकू से पहले तकबीर कहने के बाद हाथ बांध कर सिर्फ दुआए कनूत पढ़ी जाएगी। लेकिन जब रावी बताते हैं कि जब कोई तकलीफ होती थी, कोई दुश्मन का हमला होता था, कोई खौफ होता था, कोई फक्रो फाका होता था, कोई मुसीबत का वक्त होता था, तो फिर आप रकू से उठने के बाद हाथ उठाकर दुआए कनूत भी पढ़ते थे और दूसरी दुआएं भी पढ़ते थे। गोया ये किया जा सकता है लेकिन इसको मामूल नहीं बनाया जाएगा। तो ये वितर के हवाले से मुख्तसर सा तरीका। और फिर वितर के हवाले से एक अगली चीज जो समझनी जरूरी है कि वितर को कब अदा किया जाएगा। वितर को अदा करने के लिए इशा की नमाज से लेकर फजर की अजान तक किसी वक्त अदा किया जा सकता है और हदीस से ये पता चलता है कि इसको नमाज रात की आखिरी नमाज बनाना अफजल तरीन है। जो शख्स तहज्जुद का आदी नहीं है वो तो अपनी इशा की नमाज के बाद इसको आखिरी नमाज बना के पढ़ने के सोने से पहले अपने वितर को मुकम्मल कर ले। जो तहज्जुद पे पढ़ने का आदी है अगर उसको यकीन है कि उसको जाग आएगी तो फिर इशा के बाद अपने वितर को मौखर करके अपने तहज्जुद के नवाफिल अदा करने के बाद अपने वितर को अदा करे। लेकिन जिसको कोई शक हो कि शायद तहज्जुद पे जाग खुले या ना खुले उसके लिए बेहतर ये है, क्योंकि कुछ की राय में ये वाजिब है, इसको इशा के बाद अदा कर दिया जाए। अब आप अहादीस पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको वजाहत होती जाएगी। बाब नंबर एक वितर के मामले में जो वारिद है, हदीस नंबर 359, हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला की रवायत है कि एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज शब के बारे में पूछा तो आपने फरमाया कि रात की नमाज दो दो रकतें हैं और अगर तुम में से किसी को सुबह होने का अंदेशा हो तो एक रकत और पढ़ ले और उस नमाज को वितर बना दे। गोया जो मैंने आपको तरीका बताया वो पूरी की पूरी बातें अब इससे सर्टिफाई हो रही है। हदीस नंबर 540, हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़े तहज्जुद 11 रकतें पढ़ते थे। रात के वक्त आपकी यही नमाज थी। इस नमाज में सजदा इस कदर तवील करते थे कि आपके सर उठाने से पहले तुम में से कोई 50 आयात तलावत करता था और नमाज फजर से पहले दो रकात सुन्नत भी पढ़ा करते थे, फिर अपनी दाएं करवट पर लेट जाते थे यहाँ तक कि मुअज्जिन आपके पास नमाज की इत्तला के लिए आता था तो उठ जाते थे। यहाँ पर 11 रकतें बताई जा रही हैं जिसमें 3 रकतें वितर की हैं और 8 रकतें जो हैं वो तहज्जुद की हैं। और ये 8 रकतें कैसे अदा की जा रही हैं? दो दो नफल करके सलाम फेर कर अदा करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और रकतें तो दो दो थी नवाफिल की, लेकिन बहुत तवील कयाम और बहुत तवील रकू और सजूद। और फिर उसके बाद जब इतनी तवील मुशक्कत तहज्जुद की, जो हम किताबु तहज्जुद में इंशाल्लाह अब अगले सबक में डिटेल में पढ़ेंगे, तो उस पर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जिस्म का हक देने के लिए अपने फजर की सुन्नतों के बाद कुछ देर के लिए आराम और इस्तराहत फरमाते थे। मुअज्जिन आ जाता था का मतलब ये कि मुअज्जिन बनफ्से नफीस खुद फिजिकली नहीं आता था लेकिन मुअज्जिन के अजान की आवाज़ आती थी।
باب نمبر دو نماز وتر کے اوقات. حدیث نمبر 541 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے ہر حصے میں نماز وتر ادا کی مگر آخر میں آپ کی نماز وتر آخری شب میں ہوتی تھی. سو دس از سب سے زیادہ افضل یہی ہے کہ آخر میں پڑھی جائے, لیکن جو نہیں پڑھ سکتا وہ اپنی عشاء کے بعد پڑھے گا. باب نمبر تین چاہیے کہ اپنی آخر نماز کو وتر بنائے. حدیث نمبر 542 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو تم رات کی آخری نماز وتر کو بناؤ. باب نمبر چار سواری پر وتر پڑھنا. حدیث نمبر 543 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار ہو کر وتر پڑھ لیا کرتے تھے. جو لوگ اس کو سنت موقعہ کہتے ہیں وہ یہیں سے جواز لیتے ہیں. باب نمبر پانچ رکوع سے پہلے اور رکوع کے بعد قنوت کا بیان. حدیث نمبر 544 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ان سے دریافت کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز فجر میں قنوت پڑھی. انہوں نے جواب دیا ہاں. پھر پوچھا گیا کہ رکوع سے پہلے آپ نے قنوت پڑھی. انہوں نے کہا رکوع کے بعد تھوڑے دنوں کے لیے. پری ڈومیننٹ سنت کیا ہے؟ رکوع سے پہلے پڑھنا, لیکن مشکل کے حالات میں آپ ایکسٹرا دعا کرنے کے لیے رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کے قنوت پڑھنے کے بعد دعائیں بھی کرتے تھے. حدیث نمبر 545 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ قنوت کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے جواب دیا کہ بلا شبہ قنوت پڑھی جاتی تھی. پھر دریافت کیا گیا رکوع سے قبل یا بعد میں؟ انہوں نے کہا رکوع سے پہلے. پھر جب ان سے کہا گیا فلاں شخص تو آپ سے نقل کرتا ہے کہ آپ نے رکوع کے بعد فرمایا, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے وہ غلط کہتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے رکوع کے بعد قنوت پڑھی اور میرا خیال ہے کہ آپ نے مشرکین کی طرف تقریباً 70 آدمی بھیجے تھے جنہیں قاری کہا جاتا تھا. یہ مشرک ان مشرکین کے علاوہ تھے جن کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان معاہدہ صلح تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے قنوت پڑھی اور ایک ماہ تک ان کے لیے بد دعا کرتے رہے. ان سے ایک روایت میں یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ماہ تک دعائے قنوت پڑھی اور قبیلہ رال و زقوان کے لیے بد دعا فرماتے رہے. تو کوئی آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ جب ہاتھ اٹھا کے رکوع کے بعد پڑھتے تھے تو وہ اسپیسیفک ڈیفیکلٹ اور مشکلات کے حالات میں تھا. حدیث نمبر 546 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ قنوت مغرب اور فجر کی نماز میں بھی پڑھی جاتی تھی. باب الاستسقاء پانی کا طلب کرنا. استسقاء کہتے ہیں پانی کو طلب کرنا. اذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. موسیٰ علیہ السلام سے جب قوم نے پانی مانگا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اس پتھر پر کیا کریں, اس اپنی عصا مارے. تو استسقاء کا مطلب ہے پانی مانگنا. یہ کون سا پانی مانگا جا رہا ہے؟ بارش کا پانی مانگا جا رہا ہے. تو نماز استسقاء بارش کے دعا کی نماز کو کہا جاتا ہے. بارش کیا ہے؟ باران رحمت ہے. اللہ سے اس کی رحمت کا سوال کیا جاتا ہے اس نماز میں. باب نمبر ایک دعائے استسقاء کا بیان. حدیث نمبر 547 حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز استسقاء کے لیے باہر تشریف لے گئے. وہاں آپ نے اپنی چادر کو پلٹ لیا. انہی سے ایک روایت ہے کہ فرمایا وہاں آپ نے دو رکعت نماز ادا کی. گویا نماز استسقاء کھلے میدان میں اور دو رکعت ادا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. یہاں سے کچھ لوگ یہ بھی جواز لیتے ہیں کہ اپنی حاجت کے لیے, اپنی کسی خواہش کے لیے, اپنی کسی دعا کے لیے بھی نوافل ادا کیے جا سکتے ہیں. باب نمبر دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کہ ایسی قحط سالی ڈال جیسے یوسف علیہ السلام کے زمانے میں تھی. حدیث نمبر 548 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث 545 پہلے گزر چکی ہے جس میں کمزور مسلمانوں کے لیے دعا اور قبیلہ مضر پر بد دعا کا ذکر ہے. یہاں آخر میں اضافہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبیلہ غفار کو اللہ کی مغفرت سے نوازے اور قبیلہ اسلم کو اللہ سلامتی سے رکھے. گویا بستیوں کے لیے, شہروں کے لیے, قبیلوں کے لیے, آبادیوں کے لیے اجتماعی دعا کی جا سکتی ہے. اور وہاں اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جو اوپر والی حدیث سے بھی اور اس سے بھی یہ پتہ چل رہا ہے
और जो हमने किताबुल वितर की भी आखिरी हदीस पढ़ी, उस सब अहादीस से ये पता चल रहा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा आवाज़े बुलंद इज्तमाई दुआ करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो आज हमारे यहाँ कुछ लोगों का ये तसव्वुर है कि जी इज्तमाई दुआ बिदअत है और इज्तमाई दुआ करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित नहीं है और इज्तमाई तौर पर ऊँची आवाज़ से दुआ करना भी ये गलत है। असल में ये बहुत से वाकयात ऐसे हैं जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज्तमाई तौर पर उम्मत मुस्लिमा और उनकी बस्तियों और मुसलमानों के कबीलों के लिए आसानी रहमतों और बरकतों की दुआ की और दुश्मनों के लिए जो है वो अल्लाह सुबहाना ताला की तरफ से गिरफ्त की और उनकी पकड़ की और उनकी चालों के उल्टाने की दुआ की। गोया ये दोनों काम भी किए जा सकते हैं, बस्तियों के लिए, कौमों के लिए, उम्मत के लिए दुआएं करना भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है और इज्तमाई दुआ का तसव्वुर भी हयात तैयबा से साबित है। हदीस नंबर 549 हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि जब लोगों की इस्लाम से सरताबी देखी तो आपने बद्दुआ की, यानी मुशरिकीन मक्का जब इस्लाम कबूल नहीं कर रहे थे तो उनको इस्लाम की तरफ माइल करने के लिए आपने बद्दुआ की, ए अल्लाह इनको 7 बरस तक के लिए कहत साली में मुबतला कर दे जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ज़माने में 7 बरस कहत पड़ा था, उनको झंझोड़ने के लिए कहा ना। चुनाचे कहत ने उनको ऐसा दबोचा कि हर चीज़ नीस्तो नाबूद हो गई, यहां तक कि लोगों ने चमड़े, मुर्दार और गले सड़े जानवर खाने शुरू कर दिए और इनमें से अगर कोई आसमान की जानिब देखता तो भूख की वजह से उन्हें धुआं सा दिखाई देता। आखिर अबू सुफियान ने आपकी खिदमत में आकर अर्ज किया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो अल्लाह की अताअत और कराबत परवरी का दावा करते हैं मगर ये आपकी कौम मरी जाती है, आप इनके लिए अल्लाह से दुआ फरमाएं। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए नबी, इस दिन का इंतज़ार करो जब आसमान क्या आएगा, यौम तअतिस्समाउ बिदुखान मुबीन, ये सूरह दुखान में आया कि जब आसमान एक साफ धुआं जाहिर होगा, इस फरमाने इलाही तक जब हमने उन्हें सख्त तरह से पकड़ेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन फरमाते हैं, अलबतशता यानी सख्त पकड़ बदर के दिन हुई तो कुरान शरीफ में जिस धुएं की पकड़ और कैद का जिक्र है इसी तरह आयात रोम में भी सब वाक़े हो चुके हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदनी दौर का और आपकी नबूवत का वो पीरियड नज़र आ रहा है कि मुशरिकीन मक्का जब आपकी प्रोलॉन्ग दावत के बावजूद ना ईमान नहीं ला रहे थे तो फिर आपने बद्दुआ इसलिए की थी कि कोई तकलीफ आएगी, कोई आफत आएगी तो शायद इनके दिल नरम होंगे और वो जो अल्लाह कुरान में भी कहता ना कि मैं तकलीफें क्यों भेजता हूँ, लअल्लहुम यतज़र्रऊन, तज़र्रऊन अल्लाह तकलीफें अजाब कौमों पर इसलिए भेजता है ताकि वो क्या करें, या तज़र्रऊन ज़ुआद रा ऐन की कैफियत करें, ज़ुआरा का मतलब क्या होता है कि अपने तकब्बुर को छोड़ दें, अपने गरूर को, घुमंड को, तकब्बुर को जिस पर जम के वो अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं ना पूरे गरूर और इस्तकबार के साथ, उसको छोड़ दें, घुटने टेक दें, डगे डाल दें और आजजी और इंकिसारी करके अल्लाह के आगे झुक जाएं, अल्लाह की फरमाबरदारी करें और अल्लाह के ताद गुजार बन जाएं। एक तो तजर्रु का मतलब ये होता है और दूसरा मतलब ये होता है कि गिड़गिड़ाएं, गिरियां और जारी करें, रोएं, यानी जो उनसे कमियां और कुताइयां अल्लाह के हजूर नाफरमानी में तकब्बुर के दौर में हुई हैं तो फिर अल्लाह से गिड़गिड़ा कर इस्तगफार करें और बख्शिश तलब करें। तो इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन मक्का के लिए वो कहत साली का अजाब जो है वो मांगा था कि शायद इन पर अजाब आएगा तो ये हल्के से झंझोड़े जाएंगे तो शायद इनको कुछ होश आएगा और होश के नाखून लेंगे, और फिर इन पर अजाब आया तो अबू सुफियान फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए दुआ की दरख्वास्त के लिए। असल में वो ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत को पहचानते थे, आपको समझते थे, आपका रोब भी था, आपकी हैबत भी थी, ये भी पता था कि आपकी दुआएं कबूल भी होती हैं और बहुत हद तक पता था कि आप सच्चे नबी हैं, लेकिन असल में बात है कि इनकी जिद थी, इनकी डिटाई थी और इनका दुनिया की मोहब्बत थी जिसकी वजह से अना का मामला बना के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जमे हुए थे। हदीस नंबर 550 हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया, मुझे अक्सर शायर अबू तालिब का कौल याद आ जाता है जब मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर को दुआए इस्तस्का करते हुए देखता हूँ, आप मिंबर से ना उतर पाते थे कि तमाम परनाले जोर से बहने लगते थे, वो शेर अबू तालिब का ये है, वो गोड़े मुखड़े वाला कि जिसके रूए ज़ेबा के वास्ते से अब्र रहमत की दुआएँ मांगी जाती हैं, वो यतीमों का सहारा, बेवाओं मस्कीनों का सरपरस्त।
असल में इस हदीस से जो बहुत बड़ी बात पता चल रही है वो ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआए इस्तस्का करते थे तो हज़रत उमर फरमाते कि उधर अभी आप मिंबर पे से उतरे नहीं होते थे ना दुआ करके, तो ऐसा बारान रहमत बरसने लगता था, ऐसी बारिश होती थी कि परनालों में से पानी ज़ोर से बहने लगता था। क्या बात समझ में आती है, तस्दीक हो रही है अल्लाह की कुरान की आयत की कि अल्लाह फरमाता है इज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत अद्दाई इज़ा दआनी। अल्लाह कहता है कि मेरा पुकारने वाला मुझे जब पुकारता है ना मैं उसकी दुआ को सुनता हूँ। और वो जो अल्लाह ने कुरान में फरमाया इन्ना रब्बी लसमीउ दुआ, कि मेरा रब दुआएं सुनता है, अल्लाह दुआएं सुनता है। और जब यकीन और वसूख के साथ की जाती हैं, अदब और सलीके के साथ की जाती हैं ना, अल्लाह की हम्द और सना के साथ की जाती हैं, गाफिल दिल और जल्दबाजी से नहीं की जाती हैं ना, तो फिर दुआएं कबूल होती हैं। वलम्मा कुम बिदुआई का रब्बी शकिया, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने वो बुढ़ापे की हालत में, मैं खुद भी बूढ़ा हो गया और मेरी बीवी भी सूख गई है, लेकिन अल्लाह तुझसे दुआ मांग के मैं कभी नामुराद हुआ ही नहीं। तो जब यकीन के साथ और वसूख के साथ और अदब और सलीके और अल्लाह की हम्द और सना के साथ दुआएं की जाती है ना, तो दुआएं कबूल होती हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल हुई है, और फिर तस्दीक हो रही है ना उस हदीस की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन रब्बुकुम हय्युन करीमुन फस्ताही, तुम्हारा रब हया वाला है, बड़ी इज्जत वाला है, उसको तो खाली हाथ लौटाते हया आती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिखाए हुए अदब और सलीके के साथ जब दुआ मांगी जाएगी तो इंशाल्लाह ज़रूर कबूल होगी। हमारा रब खाली हाथ नहीं लौटाता। और अगली बात जो मैं वो ज़रूर ही आप लोगों को हाईलाइट करना चाहूँगी, दुआएं मांगनी है ना तो मसनून दुआएं मांगा करें, मसनून दुआएं मांगा करें, कुरानी दुआएं याद करें, मसनून दुआएं मांगा करें। अपनी ज़बान में दुआएं मांगने की बजाय जब हम कुरानी दुआएं मांगते हैं तो सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होता है कि दुआ और हाजत रवाई तो हो ही रही होती है, लेकिन कुरान की तलावत का अजर भी साथ साथ मिल रहा हो। और इसी तरह जब हम मसनून दुआएं पढ़ते हैं, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और या पिछले अम्बिया की मसनून दुआएं जो कुरान में मौजूद हैं हम उनको पढ़ते हैं, तो क्या होता है, हमें कुरान की तलावत का अजर भी मिलता है, नबी की इत्तिबा सुन्नत की इत्तिबा का अजर भी मिलता है, साथ साथ हमारी हाजत रवाई भी हो जाती है। और फिर ये जो मसनून दुआएं ना, मैं आपको बताऊं ये मकबूल, ये कबूल हो चुकी हैं, ये अल्लाह के अर्श तक पहुंच चुकी हैं, ये ट्राइड हैं भाई। तो जो ट्राइड है, जो कबूल हुई है, वो मांगे। और फिर ये जो मसनून दुआएं ना, मैं आपको बताऊं कि कुरानी दुआएं और मसनून दुआएं ना ये जामे होती हैं, मुकम्मल होती हैं, परफेक्ट होती हैं। हम दुआएं मांगते हैं तो ना किस टूटी फूटी मांगते हैं, आधी मांगते हैं आधी नहीं मांगते, जब वो आधी चीज़ मिल जाती है तो पता चलता है हो बाकी तो मांगी ही नहीं थी। तो जामियत से दुआएं मांगना अगर सीखना चाहते हैं, दुआ का तरीका सीखना चाहते हैं, दुआ का सलीका सीखना चाहते हैं, मांगने के अल्फाज सीखना चाहते हैं, तो कुरानी और मसनून दुआएं सीखें। अल्लाह हमें हम सबको मकबूल दुआ बनाए, और अल्लाह हमें दुआ करने के अदब और सलीके सिखाए, और अल्लाह इस महफिल में हाजरीन महफिल की जो जो जायज़ ख्वाहिशात और दुआएं उनके हक में बेहतर हैं अल्लाह वो कबूल फरमाए। हदीस नंबर 555, हज़रत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उनकी ये आदत थी कि जब लोग कहत साली में मुब्तला होते थे तो अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब से दुआए इस्तस्का की अपील करते थे, और कहते थे कि ए अल्लाह, पहले हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआए इस्तस्का की अपील करते थे तो बारिश बरसाता था, अब तो हम तेरे नबी के चचा हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तआला का कि उनके ज़रिए से बारिश की दुआ करते हैं, तो अब भी हम पर रहम की बारिश फरमा। रावी कहते हैं फिर बारिश बरसने लगती थी। यह हिजरत के बाद का एक अमल है जो मुश्रिकीन मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का रोब तो उन पर था, हकीकत तो सारी समझ में आती थी, आपके नस्ब होने से हजरत अब्बास से मंगवाते थे, और वैसे पता चलता है कि किसी नेक और सवाले जिंदा शख्स से दुआएं मंगवाई जा सकती हैं। बाब नंबर 3, जामिया मस्जिद में बारिश के लिए दुआ करना। हदीस नंबर 552, हज़रत अनस रजी अल्लाह ताला की हदीस इस शख्स के बारे में जो मस्जिद में आया जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे थे और आपसे बारिश की दुआ की अपील की। मुतअद्दिद बार ये हदीस हम पीछे पढ़ चुके हैं। इस रवायत में इतना इजाफा है कि हमने 6 दिन तक आफ्ताब को नहीं देखा, फिर अगले जुम्मे एक शख्स उसी दरवाजे से मस्जिद में दाखिल हुआ, ये नहीं इतनी बारिश आ रही थी कि बादल छट ही नहीं रहे थे।
اگلے جمعے ایک شخص اسی دروازے سے مسجد میں داخل ہوا جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کھڑے خطبہ دے رہے تھے. آپ کے سامنے آ کر اس نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مال تلف ہو گئے, راستے بند ہو گئے, اس لیے آپ دعا کریں کہ اب بارش روک لے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھا کر فرمایا, اے اللہ ہمارے ارد گرد بارش برسا, ہم پر نہ برسا, ٹیلوں, پہاڑوں, میدانوں, وادیوں اور درخت اگنے کے مقامات پر بارش برسا. راوی کہتے ہیں کہ فوراً بارش بند ہو گئی اور ہم دھوپ میں چلنے پھرنے لگے. گویا بارش کے برسنے کے لیے بھی دعا کی جا سکتی ہے, بارش کے روکنے کے لیے بھی دعا کی جا سکتی ہے. اور بارش کے روکنے کی دعا جب کی جائے تو یہ کہہ دیا جائے کہ اللہ ہمارے علاقے میں اب یہ زیادہ ہو گئی, یہاں سے روکے تو ان علاقوں میں برسا دے جہاں پہ اس کی ضرورت ہے. اور پھر پتہ چل رہا ہے کہ اجتماعی دعا کی جا سکتی ہے, اور پھر پتہ چل رہا ہے کہ خطبے کے دوران, کسی درس, کسی لیکچر کے دوران جو ہے وہ دعائیں کی جا سکتی ہیں. باب نمبر 4, خطبہ جمعہ میں غیر قبلہ رخ کیے بارش کی دعا کرنا. حدیث نمبر 553, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوران خطبہ کھڑے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر یوں دعا کی, اے اللہ ہم پر بارش برسا, اے اللہ ہم پر بارش برسا, اے اللہ ہم پر بارش برسا. پھر پتہ چل رہا ہے کہ خطبے کے دوران دعا ہو سکتی ہے, اپنے ملک و ملت اور اپنے معاشرے کے حالات کے لیے دعا ہو سکتی ہے, اجتماعی دعا ہو سکتی ہے, اونچی آواز میں دعا ہو سکتی ہے. اور یہاں پر پتہ چل رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت دفعہ دعاؤں کو دہراتے ہوئے نظر آتے ہیں. 3 دفعہ دہرانا, 7 دفعہ دہرانا, اللہم اجرنا من النار, صبح فجر کے بعد اور مغرب کے بعد 7 دفعہ پڑھنا حدیث کی تاکید میں موجود ہے. اور پھر آپ نے فرمایا کہ جو 3 دفعہ جہنم سے نجات کی دعا کرتا ہے, جہنم اس کے لیے سفارش کرتی ہے. جو 3 دفعہ جنت کے حصول کی دعا کرتا ہے, پھر جنت اس کے لیے سفارش کرتی ہے. تو دعائیں دہرا کر کرنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. باب نمبر 5, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے استسقاء میں لوگوں کی طرف اپنی پشت کیسے پھیری. حدیث نمبر 554, حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث استسقاء گزر چکی ہے. اس روایت میں اتنا اضافہ تھا کہ آپ نے لوگوں کی طرف پشت کر کے قبلے کی طرف منہ کر لیا اور دعا کرنے لگے, پھر اپنی چادر کو الٹ لیا, اس کے بعد باآواز بلند قرات کر کے ہمیں 2 رکعت پڑھائیں. گویا نماز استسقاء کی 2 رکعت ہی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ دعا ہاتھ اٹھا کے بھی کی جا سکتی ہے, قبلہ ہو کے بھی کی جا سکتی ہے, اور اس کے علاوہ بھی کی جا سکتی ہے. باب نمبر 6, امام کا بارش کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا. حدیث نمبر 555, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا استسقاء کے علاوہ کسی اور دعا میں اپنے دونوں ہاتھ نہ اٹھاتے, آپ اپنے ہاتھ اتنے اونچے اٹھاتے تھے کہ آپ کے دونوں بغلوں کی سفیدی نظر آنے لگتی تھی. گویا ہاتھ اٹھا کے بھی دعا کی جا سکتی ہے, بغیر اٹھائے بھی دعا کی جا سکتی ہے. کیونکہ آپ دیکھیں نا کہ دعا کئی دفعہ ہم چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, کام کاج کے دوران کرتے ہیں, اس وقت ہم ہاتھ نہیں اٹھا سکتے. تو دونوں چیزیں ثابت ہیں, ہم قبلے کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں, قبلے کے بغیر بھی کر سکتے ہیں. باب نمبر 6, وقت بارش کیا کہنا چاہیے. حدیث نمبر 556, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش برستی دیکھتے تھے تو فرماتے تھے, اے اللہ مفید پانی نازل فرما, یعنی کوئی ایسا پانی نہ آئے جو نقصان دہ ہو جائے, فصلیں جو ہیں وہ برباد ہو جائیں یا کوئی اور معاشرے کے اندر نقصان ہو جائیں. کتنی جامع ہے نا مسنون دعائیں. باب نمبر 8, جب آندھی چلے تو کیا کرنا چاہیے. حدیث نمبر 557, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا جب تیز آندھی چلتی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر خوف کے اثرات نمایاں ہو جاتے تھے. یہ کس وجہ سے ہوتے تھے کہ تیز آندھی, طوفان, بادلوں کا گرنا, یہ اللہ کے عذاب کی بھی علامتیں ہو سکتی ہیں نا. پچھلی بہت سی قوموں کے اوپر عذاب آئے, جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم یا دوسری قوموں کے اوپر جب بادل آئے تھے, سیاہ بادل آئے تھے, تو انہوں نے بادل دیکھے تو انہوں نے کیا تھا, وہ تو دھوئیں کے بادل تھے, وہ آتش فشاں پھٹا تھا, اس کی وجہ سے آسمان کے اوپر دھوئیں کے اوپر وہ سیاہ بادل تھے. تو دور سے جب ان لوگوں نے دیکھا تو ان لوگوں کا خیال تھا کہ بادل آئے ہیں, وہ برسیں گے اور ہمیں بہت فائدہ ہوگا. بعد میں انہوں نے سمجھ آیا کہ نہیں, یہ تو عذاب ہے. اور ویسے بھی آپ دیکھیں بارش جو ہے اس سے سیلاب کے آنے کا امکان ہوتا ہے, کئی دفعہ بجلیوں کے گرنے کا امکان ہوتا ہے. آندھی چلتی ہے تو اس کے ساتھ گھروں, عمارتوں, فصلوں کے بگڑنے کا امکان ہوتا ہے. تو یہ اللہ کا عذاب بھی ہو سکتا ہے. تو اللہ کے عذاب کے ڈر سے آپ کے چہرے پر خوف کے اثرات نمایاں ہوتے تھے. ہر موقع پر خوف خدا ہے, تقویٰ ہے, فکر آخرت ہے, استغفار ہے, اللہ کی رحمت کی خواہش اور تڑپ ہے.
باب نمبر 9 ارشاد نبوی کے بعد اس سبا کے ذریعے میری مدد کی گئی. حدیث نمبر 558 حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبا یعنی مشرق سے چلنے والی ہوا سے میری مدد کی گئی اور قوم عاد کو مغربی ہوا سے ہلاک کیا گیا. باب نمبر 10. ہاں جی, یہ ہوا سے کیسے مدد کی گئی تھی ہمیں پتہ ہے نا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ریت کی مٹھی بھر کے پھینکی تھی تو وہ ہوا چلی تھی جس کی وجہ سے وہ ریت کی مٹھی جو ہے وہ دشمنوں کی آگے والی صفوں کی آنکھوں میں پڑ گئی تھی. تو یہ وہ ہوا کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. باب نمبر 10 زلزلوں اور علامات قیامت کے بارے میں کیا آیا. حدیث نمبر 559 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ ہمارے شام اور یمن میں برکتیں دیں. لوگوں عرض کیا ہمارے نجد کے لیے بھی برکت کی دعا کریں. تو آپ نے دوبارہ کہا اے اللہ شام اور یمن کو برکتیں فرما. لوگوں نے پھر عرض کیا ہمارے نجد میں بھی. تو آپ نے فرمایا وہاں زلزلے کے فتنے ہوں گے اور شیطان کا گروہ بھی وہی ہوگا. باب نمبر 11 اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ بارش کب ہوگی. حدیث نمبر 560 ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غیب کی چابیاں 5 ہیں جنہیں اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. ایک یہ کہ کوئی نہیں جانتا کہ کل کیا ہوگا, کوئی نہیں جانتا کہ شکم مادر میں کیا ہے, کوئی نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کرے گا, کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں مرے گا, اور پانچواں کہ کوئی نہیں جانتا کہ بارش کب برسے گی. امام بخاری نے اس کو حدیث کے اس حصے کی وجہ سے یہ بارش کی طلب کرنے والے باب میں رکھا ہے. اور ویسے بھی قرآن میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ غیب کی مفاتیح الغیب جو ہے وہ کس کے پاس ہے, ان کا علم کس کے پاس ہے, اللہ کے پاس ہے. اللہ عالم الغیب ہے, اللہ علام الغیوب ہے, اور اللہ علام الغیوب کے علاوہ کسی کے پاس ان غیب کی 5 کنجیوں کا علم نہیں ہے, الا یہ کہ کسی کو وہ خود نبیوں میں سے یا کسی کو وہ خود دے. اور ویسے بھی غیب کا علم, مستقبل کا علم اور غیب کا علم معلوم کرنے کی کوشش کرنا کیا ہے, یہ کبیرہ گناہ ہے, یہ شرک اکبر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا نا کہ جو کسی کاہن کسی عامل کے پاس جاتا ہے اور اس کی بتائی ہوئی باتوں کی تصدیق کرتا ہے کہ مطلب کسی پامسٹ کے پاس گیا ہے, کسی ستارے والے کے پاس, کسی علم نجوم, علم فلکیات, کسی فالگیری کرنے والے کے پاس گیا ہے, یا وہ جو اخبار پڑھتا ہے تمہارا ہفتہ کیسے گزرے گا. تو جو کسی کاہن کسی نجومی کے پاس گیا اور اس نے اس کے علم کی تصدیق کی تو اس نے کفر کیا اس دین کے ساتھ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کر بھیجے گئے. یعنی وہ مس نے جو بتایا یا علم فلکیات والے نے جو بتایا یا وہ جو اخبار کے کسی نے بتایا کہ آپ کا ہفتہ کیسے گزرے گا تو وہ پڑھنے کے بعد اس نے کہا ہاں کہتا تو ٹھیک ہے, لگتا تو ٹھیک ہے, ہوتا تو ایسے ہی ہے, یا ہوگا تو ایسے یا ہوا تو ایسے. تو جب اس کی کوئی تصدیق کرے گا تو پھر آپ نے فرمایا کہ اس نے گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ کفر کیا. یہ کفر ہے, یہ شرک ہے اور یہ کبیرہ گناہ ہے. تو اس حوالے سے یہ میں ضروری وضاحت کروں کہ اس حدیث کو بھی اور اس قرآن کی آیت کے حوالے سے پھر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ غیب کا علم حاصل کرنا جو ہے وہ تو کبیرہ گناہ ہے, تو پھر شکم مادر میں کیا ہے اگر ہم آج کے الٹرا ساؤنڈ سے یا ڈاپلر سے یہ پتہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ رحم مادر کے اندر بچے کی حالت یا پانی کی کیفیت یا آول یا پلیسنٹا وغیرہ کی کیفیت کیسی ہے, تو پھر یہ شرک ہوگا, یہ کبیرہ گناہ ہوگا, یہ کیا غلط ہے, یہ درست نہیں ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے. اصل بات یہ کہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی اور سائنٹیفک آلات کو علاج کے لیے, معالجے کے لیے, بیماریوں کی تشخیص کے لیے یا ضرر سے بچنے کے لیے استعمال کرنا یہ غلط نہیں ہوگا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جب الٹرا ساؤنڈ اور ڈاپلر کے ذریعے وہ بچے کی کیفیت معلوم کی جا رہی ہوتی ہے تو پھر وہ اس وقت وہ نو لانگر غیب ہوتا, وہ غیب نہیں ہوتا. غیب تو وہ ہے نا جس کو ہم اپنے حواس خمسہ سے محسوس نہیں کر سکتے. ہمارے حواس خمسہ ہمارا دیکھنا ہے, ہمارا سننا ہے, ہمارا سونگھنا ہے, چکھنا ہے, چھونا ہے. تو یہ ہماری 5 سینسز کے ساتھ کسی چیز کو جب ہم فیل نہیں کر سکتے ہیں تو وہ چیز کیا ہوتی ہے, وہ چیز جو ہے وہ غیب ہوتی ہے. اب جب ڈاپلر یا الٹرا ساؤنڈ کی اسکرین کے اوپر ہم اپنی آنکھوں سے وہ ہارٹ کی بیٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اپنے کانوں سے اس ہارٹ بیٹ کو سن رہے ہوتے ہیں, اور پھر یہ کہ اس بچے کی حرکت بھی ہم اپنے کانوں سے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں, اول تو وہ چیزیں اس وقت غیب ہوتی نہیں ہیں جو اس کے اسکرین کے اوپر ڈسپلے ہو رہی ہوتی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بات
असल ये रहती है कि किसी के थोड़ा बहुत पता चल जाने के बावजूद वो जो असल गैब है वो तो गैब ही रहता है। अल्ट्रासाउंड के ऊपर हजार पता चल जाए और या गायनोकोलॉजिस्ट या ऑब्स्टिट्रिशियन हजार बातें बता दे, उसके बावजूद वो बच्चा उस रहम के अंदर का पानी घटेगा बढ़ेगा, बच्चा फलेगा फूलेगा सूखेगा जिंदा रहेगा मर जाएगा, कितना उसका वजन बढ़ेगा कब उसका वजाय हमल होगा, ये तो कोई अल्ट्रासाउंड कोई डॉपलर कोई डॉक्टर बता ही नहीं सकता। तो अगर हम अल्ट्रासाउंड और डॉपलर के जरिए कुछ कर भी रहे होते ना, तो अल्लाह के इख्तियार से हम इन्हें कैसे इंटरफेयर नहीं कर रहे होते। अल्लाह आलिमुल गैब ही रहता है। द बेस्ट ऑफ डॉक्टर्स वो अपनी मरीज को ये बताती है कि बीबी चेक करती है अल्ट्रासाउंड करती है, बीबी लगता है कि तू ना बस 2-3 दिनों में फारिग हो जाएगी। और क्या होता है, हुक्म अल्लाह का होता है, आलिमुल गैब को पता है उसको दर्द जी शुरू नहीं होती और वो पूरे के पूरे 3-4 हफ्ते गुजार लेती है। वो गैब का इल्म तो फिर भी अल्लाह के पास था, डॉपलर का बताने वाली अल्लाह के इख्तियार में कोई जो है वो तब्दीली नहीं कर रही होती और किसी किस्म का शिर्क नहीं कर रही होती। इसी तरह एक डॉक्टर में जो है वो मरीज को बताती है कि बीबी अभी तो तुम्हारे हालात को देख और तुम्हारे अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट को देख के लगता है कि अभी तुम्हारा ना आराम से 15-20 दिन महीना गुजर जाएगा और रात को उसको दर्द जी शुरू होती और वो अगले दिन फारिग हो जाती है। ये क्या है, ये अल्लाह को पता था। ये द बेस्ट ऑफ मशीनरी द बेस्ट ऑफ टेक्नोलॉजी द मोस्ट सक्सेसफुल एंड लर्नड ऑफ गायनोकोलॉजिस्ट नहीं बता सकते। ये अगर मालूम किया जाता है एक तहकीक और उसकी रिसर्च के लिए और आइडेंटिफिकेशन और डायग्नोसिस के लिए कि माँ और बच्चे को किसी तकलीफ या बीमारी से बचा लिया जाए, तो खुदारा हमें इन चीज़ों के अंदर इतना तशद्दुद नहीं करना चाहिए। ये शिर्क नहीं है, ये गैब का इल्म नहीं है। इसी तरह महकमा मौसमियात के हवाले से कुछ लोग ये बात कहते हैं कि जी हदीस में और कुरान में ये आ गया कि बारिश जो है वो तो गैब की कुंजियां हैं, तो ये जो महकमा मौसमियात वाले बारिश के बारे में बताते हैं इसको ना देखना चाहिए ना इसको सुनना चाहिए ना इसके मुताबिक अपनी प्लानिंग करनी चाहिए, तो शिर्क हो जाएगा। असल में मैं फिर वही कहूंगी, ये टेक्नोलॉजी अपने आंखों से वो बादल देखती है, वो ह्यूमिडिटी देखती है, वो सैटेलाइट्स जो हैं वो नकलो हरकत देखते हैं, वो गैब नहीं रहता। और दूसरी बात है द बेस्ट ऑफ मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स जब कोई चीज़ बता भी देते हैं, बेस्ट ऑफ मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स अगर कोई चीज़ बता भी देते हैं तो कितना बता देते हैं। पर पाकिस्तान का तो महकमा मौसमियात, अल्लाह उनके लिए आसानियाँ करे, वो तो जो भी पेशेंट गोई करते हैं वो गलती करते हैं। लेकिन अगर बेहतरीन भी पेशेंट गोई हो तो भी क्या होता है, किसी को ये तो नहीं पता होता कि कितनी बारिश बरसेगी, कितने लीटर पानी आएगा, वो पानी कहाँ जाएगा, किस इलाके में ज़्यादा होगा किस में कम होगा, कितना एब्जॉर्ब होगा, कितना नदी नालों में बहेगा, कुछ भी नहीं पता होता। तो इसलिए अगर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स की पेशेंट गोइयों को कोई इस्तेमाल करता है तो ये भी शिर्क नहीं है और ये गैब के इल्म के हवाले से कबीरा गुनाह नहीं है। हाँ जी, अगली किताब अब चलते हैं, किताबुल कुसूफ, ग्रहण के बारे में बयान, बाब नंबर 1, ग्रहण के वक्त नमाज का बयान। हदीस नंबर 3561, हज़रत अबू बकरा रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि आफ्ताब ग्रहण हो गया यानी सोलर एक्लिप्स हो गया, आप अपनी चादर घसीटते हुए उठे यानी जल्दी जल्दी और मस्जिद में दाखिल हुए, हम भी मस्जिद में आए तो आपने हमें 2 रकात पढ़ाई यहाँ तक कि आफ्ताब रोशन हो गया। फिर आपने फरमाया सूरज और चांद किसी के मरने से ग्रहण नहीं होते, यानी सुपरस्टिशन मत किया करो, जब तुम ग्रहण देखो तो नमाज पढ़ो और दुआ करो यहाँ तक कि तारीकी जाती रहे। उन्हीं से एक और रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला सूरज और चांद दोनों को ग्रहण करके अपने बंदों को डराता और खौफ दिलाता है। हदीस ग्रहण मुतअद्दिद बार रवायात की गई हैं। चुनाचे हज़रत मुग़ैरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला से एक रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद हयात में सूरज ग्रहण उस दिन हुआ जिस रोज़ आपके लख्ते जिगर हज़रत इब्राहिम या हज़रत मारिया किब्तिया के बतन से आपके बेटे मदनी दौर में उनकी वफ़ात हुई। लोगों ने ख्याल किया कि हज़रत इब्राहिम की वफ़ात की वजह से सूरज ग्रहण हुआ। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चांद और सूरज किसी के मरने और पैदा होने से ग्रहण नहीं होते, जब तुम ग्रहण को देखो तो नमाज पढ़ो और अल्लाह से दुआ करो। सूरज और चांद ग्रहण क्या है, ये कोई डिज़ास्टर्स नहीं है, ये कोई अजाब नहीं है, ये कोई ओहाम और सुपरस्टिशंस का ज़रिया नहीं है, ये नॉर्मल नेचुरल फिनोमेनाज हैं। सूरज और चांद जो हैं वो अपने अपने महवर पर भी गर्दिश कर रहे हैं, रोटेट भी कर रहे हैं, रिवॉल्व भी कर रही है ज़मीन भी चांद भी और सूरज के गिर्द घूम रहे हैं। तो बस फिर इसकी वजह से कभी कभी पोजिशनिंग ऐसी हो जाती है कि देखें अगर हम सूरज ग्रहण देखें तो फिर क्या होता है कि
चांद जो है वो ज़मीन और सूरज के दरमियान अपने महवर में आ जाता है और सूरज की शुआएं जो है वो ज़मीन की तरफ आने से रुक जाती हैं। इसी तरह जब चांद ग्रहण होता है तो ज़मीन जो है वो सूरज और चांद के दरमियान आ जाती है और वो चांद जो नॉर्मली सूरज की शुआओं की पड़ने की वजह से ल्यूमिनस हो रहा होता है, चमक रहा होता है, तो जब ज़मीन दरमियान में आ जाती है तो सूरज की शुआएं चांद पर नहीं पड़ती तो चांद जो है वो स्याह हो जाता है। और सोलर इक्लिप्स में सूरज जो है उसके और ज़मीन के दरमियान चांद आता है तो इसलिए क्या है वो सूरज से आ हो जाता है। तो ये नेचुरल फिनोमेनाज है। सबसे बड़ी बात तो ये कि इनके साथ इनको तोहम परस्ती, इनको सुपरस्टिशंस के साथ एसोसिएट नहीं किया जाएगा कि ये आई है तो कोई नहुसत होगी या कोई तकलीफ आ जाएगी या कोई आफत या कोई मुसीबत आ जाएगी, इनको अहम के साथ मंसूब नहीं किया जाएगा। और वैसे भी मैं आपको बता दूं कि इसको किसी साइंटिफिकली भी देख लीजिए कि इसको बीमारियों के साथ भी मंसूब नहीं किया जा सकता। बस औकात कहते हैं ना कि हम माएं जो हैं उनके बच्चों का या तो उनका हमल गिर जाता है और या फिर मंसूब करते हैं कि बर्थ मार्क्स वगैरह जो हैं वो हामला बच्चों के जिस्मों के ऊपर, हमल वाले बच्चे के जिस्म के ऊपर वो निशान और वो लग जाते हैं कि ये सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के निशान हैं। और फिर कुछ लोग मंसूब करते हैं कि हमल के दौरान अगर सूरज ग्रहण खासतौर पर हो जाए तो वो बच्चे का वो क्लेफ्ट पैलेट और क्लेफ्ट लिप, यानी वो जो होंठ और तालू के अंदर कोई सुराख वगैरह वो हो जाते हैं। ऐसा कोई एबनॉर्मैलिटीज को साइंस नहीं तस्दीक करती। प्रेगनेंसी में उस हमल वाले बच्चे के ऊपर सूरज ग्रहण के साथ हमल वाले बच्चे के ऊपर कोई मुजिर असरात और कोई एबनॉर्मैलिटीज नहीं पैदा होती। हाँ, देखने से मना सिर्फ इसलिए किया जाता है कि चूंकि सूरज अब वो बहुत ल्यूमिनस नहीं होता, जब उसकी तरफ हम देखते हैं तो उसकी जो दूसरी शुआएं हमारे आंख के पर्दे के लिए नुकसानदेह हैं। आमतौर पर तो सूरज इतना ब्राइट होता है ना, उसकी रोशनी इतनी ज्यादा होती है कि हम उसको आंख भर के ज्यादा देर तक देख ही नहीं सकते, इसलिए आंख के पर्दे को नुकसान होने का इम्कान ही नहीं होता। इतनी रोशन को हम देखते हैं तो फौरन हम अपनी आंखें बंद कर लेते हैं या आंख झपक लेते हैं। लेकिन अब जब ग्रहण की हालत में होता है तो चूंकि वो रोशनी की शुआएं इतनी ज्यादा नहीं होती तो उसको आंख भर के देखना मुमकिन होता है। तो जो बाकी अल्ट्रावायलेट रेज उसमें से इमिट हो रही होती है वो आंख के पर्दे को देखने के लिए नुकसानदेह होती है, इसलिए देखना मना किया जाता है। अदरवाइज इसमें कोई तोहम परस्ती नहीं है और ना ही ये किसी के मरने या जीने की अलामतें हैं कि जी कोई बड़ा ही अल्लाह का पसंदीदा और नेक और सवाले जो है वो फौत हो गया तो उसके बाद कायनात जो है वो रोने लगी और चांद जो है वो अंधेरा हो गया, ऐसा भी कोई तसव्वुर नहीं है। आपने क्या किया, आपने नमाज पढ़ने में जल्दी की, गोया इसमें सुस्ती नहीं करनी चाहिए, नमाज पढ़नी चाहिए। और दो रकतें आपने पढ़ी, आगे हम पढ़ते जाएंगे, और दो रकतें आपने कितनी देर पढ़ी, जितनी देर सूरज ग्रहण रहा उतनी देर आपने अपने दो नवाफिल को जारी रखा। गोया कितनी देर नफल पढ़े जाएंगे, जितनी देर सूरज ग्रहण रहे नवाफिल पढ़े जाएंगे और एक ही नफर को चाहे लंबा कर लिया जाएगा। ग्रहण के वक्त सदका करना, हदीस नंबर 562। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से एक रवायत में कि उन्होंने फरमाया कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सूरज ग्रहण हुआ तो आपने लोगों को नमाज पढ़ाई और इसमें बहुत तवील क़याम किया, फिर रकू किया तो बहुत तवील रकू किया, रकू के बाद क़याम किया तो बहुत तवील क़याम किया, मगर पहले क़याम से कुछ मुख्तसर था, फिर आपने तवील रकू किया जो पहले रकू से कुछ कम था, फिर सजदा भी बहुत तवील किया और दूसरी रकत में भी ऐसा ही किया जैसे पहली रकत में था, फिर जब वहां से फारिग हुए तो आफ्ताब साफ हो चुका था। इसके बाद आपने लोगों को खुतबा दिया और अल्लाह की हम्द व सना के बाद फरमाया चांद और सूरज अल्लाह की निशानियों में से हैं, ये दोनों किसी के मरने जीने से ग्रहण नहीं होते। जिस वक्त तुम ऐसा देखो तो अल्लाह से दुआ करो, तकबीर कहो, नमाज पढ़ो, सदका खैरात करो। फिर आपने फरमाया ए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह से ज्यादा कोई गैरतमंद नहीं कि उसके गुलाम या उसकी लौंडी बदकारी करे। ए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह की कसम, अगर तुम इस बात को जान लो जो मैं जानता हूं तो तुम में बहुत कम हंसी आए और तुम बहुत ज्यादा रो। हाँ जी, गोया यहाँ पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज कसूफ का तरीका बताया जा रहा है कि कैसे है कि आप तवील क़याम और रकू करते थे, पहला और दूसरे रकू और रकतों की बताई गई, और फिर इतनी देर क़याम करते थे और इतनी देर नमाज पढ़ते थे कि वो सूरज ग्रहण जो है वो जाता रहता था। हम अगर ये हमारे हाफ़िज़े में बहुत ज़्यादा सूरतें ना हों तो एक तो वही सूरत दोहरा दोहरा के भी पढ़ी जा सकती हैं और फिर जितनी हों उनको मिला के भी पढ़ा जा सकता है, लेकिन ये नफल नमाज है ना, कुरान को खोल के भी पढ़ा जा सकता है। और क्या करने के काम है, तकबीर करना, इस्तग़फ़ार करना, दुआ करना, नफल पढ़ना और तवील क़याम और रकू करना।
باب نمبر 3 گرہن میں الصلاۃ جامعۃ کا اعلان کرنا. حدیث نمبر 563 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت, انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں جب سورج گرہن ہوتا تو یوں اعلان کیا گیا, نماز کھڑی ہونے والی ہے, نو دیا اعلان کیا گیا. گویا اذان نہیں دی جاتی تھی, اقامت نہیں پکاری جاتی تھی, لیکن یہ اعلان کر دیا جاتا تھا. گویا اس نماز کے لیے اعلان تو ہو سکتا ہے لیکن اذان اور اقامت نہیں پکاری جائے گی, اور یہ دو نفل جو ہیں وہ با جماعت کھلے میدان میں بھی ادا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. نماز مسجد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے یہ, اور کھلے میدان میں بھی. باب نمبر 4 بوقت گرہن عذاب قبر سے پناہ مانگنا. حدیث نمبر 564 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان سے کچھ مانگنے آئی, دوران گفتگو اس نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تمہیں عذاب قبر سے بچائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کیا لوگوں کو قبر میں بھی عذاب ہوگا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب قبر سے پناہ مانگتے ہوئے فرمایا ہاں. پھر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث گرہن کا ذکر کیا جس کے آخر میں ہے کہ پھر آپ نے لوگوں کو حکم دیا کہ عذاب قبر سے پناہ مانگے. باب نمبر 5 گرہن کی نماز با جماعت ادا کرنا. حدیث نمبر 565 ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے سورج گرہن کا طویل واقعہ ذکر کرنے کے بعد کہا کہ لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو دیکھا کہ آپ نے اپنی جگہ کھڑے کھڑے کوئی چیز ہاتھ میں لی, پھر ہم نے آپ کو پیچھے ہٹتے ہوئے دیکھا. اس پر آپ نے فرمایا میں نے جنت دیکھی, یہ نماز میں ہو رہا ہے, میں نے جنت دیکھی, ایک خوشہ انگور کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا, اگر میں وہ لے لیتا تو تم رہتی دنیا تک اسے کھاتے. اس کے بعد مجھے جہنم دکھائی گئی, میں نے آج تک اس سے زیادہ خوفناک منظر نہیں دیکھا. اللہم اجرنا من النار. اہل دوزخ میں زیادہ تر عورتیں تھیں. اللہم لا تجلنا منہم. زیادہ تر عورتوں کی تعداد دیکھی. لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ نے فرمایا اس کی وجہ یہ کہ وہ ناشکری کرتی ہیں. عرض کیا گیا وہ اللہ کی ناشکری کرتی ہیں؟ فرمایا نہیں, بلکہ وہ اپنے خاوندوں کی ناشکری کرتی ہیں اور احسان نہیں مانتی. اگر تم کسی عورت کے ساتھ تمام عمر احسان کرو, پھر اتفاقاً تمہاری طرف سے کوئی ناگوار بات دیکھ لے تو فوراً کہہ دے گی میں نے تو تم سے کوئی بھلائی دیکھی ہی نہیں. یہ حدیث ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں. ربی آئینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک, اللہم اجعلنی صبورا و اجعلنی شکورا. ربنا ہب لنا من ازواجنا و ذریتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. باب نمبر 6 جس نے گرہن کے وقت غلام آزاد کرنا بہترین عمل سمجھا. حدیث نمبر 566 حضرت اسمہ بنت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج گرہن کے وقت غلام آزاد کرنے کا حکم بھی فرمایا. غلام آزاد کرنے کی ویسے فضیلت حدیث سے دہرائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص ایک غلام کو آزاد کرتا ہے تو اس غلام کے ہر عضو کے بدلے آزاد کرنے والے کا ایک عضو جہنم سے نجات پا جاتا ہے. بہت سے عملوں کا کفارہ غلاموں کو آزاد کرنا بنا دیا گیا تھا, اور اس کا اجر بھی بہت زیادہ بنا دیا گیا تھا, کیونکہ اس دور میں غلام بہت زیادہ تھے, لیکن اتنے زیادہ تھے کہ ان کے لیے ایک دن یہ حکم نہیں دیا جا سکتا تھا کہ بس اب ساروں کو یہ آزاد کر دو. مختلف طریقوں کے, مختلف ادیان کے لوگ تھے. اگر ان کو ایک دم سے آزاد کر دیا جاتا تو معاشرے میں بہت زیادہ فتنہ فساد اور بگاڑ ہونے کا امکان ہے. تو غلاموں کو آہستہ آہستہ جو ختم کیا گیا تھا, اور سلیوری کو جو آہستہ آہستہ ابولش کیا گیا تھا, ایک تو غلام کو آزاد کرنے کا اجر بہت زیادہ بتا دیا گیا تھا, اور دوسرا یہ کہ بہت سے گناہوں کا کفارہ, قسم کے توڑنے کا کفارہ, ایلا سے نکلنے کا کفارہ, دانستہ روزہ توڑنے کا کفارہ, روزے میں دانستہ جسمانی تعلق قائم کر لینے کا کفارہ, تو بہت سے گناہ کا کفارہ جو ہے بنا دیا گیا تھا. اس لیے آہستہ آہستہ کچھ تو جہنم سے نجات کے لیے غلاموں کو آزاد کرتے تھے, اور کچھ اپنے کفاروں کی ادائیگی کے لیے, اور آہستہ آہستہ پھر غلامی جو ہے وہ ختم ہوتی گئی. اور اب غلامی کا تصور ہمارے سیٹ اپ میں موجود ہی نہیں ہے, کیونکہ غلام اور لونڈی بنیادی طور پر خریدے اور بیچے گئے ہوئے لوگ نہیں ہوتے ہیں. حدیث کے الفاظ ہیں نا کہ تین لوگ ایسے ہیں کہ جن پر اللہ قیامت کے دن غضبناک ہوگا, ان میں سے ایک شخص وہ ہوگا جو آزاد شخص کو بیچ کر اس کی قیمت کھاتا ہے.
तो ख़रीदना और बेचना आज़ाद लोगों को और उनको लौंडी गुलाम बनाने का कोई तसव्वुर नहीं है। असल में शरीयत की डेफिनेशन में लौंडी और गुलाम वो मर्द और औरतें हुआ करती थीं। मैं हुआ करती थी इसलिए बता रही हूँ कि आज के दौर में ये डेफिनेशन अब एप्लीकेबल ही नहीं है, इसलिए स्लेवरी नो लॉन्गर एग्जिस्ट। अब स्लेवरी हैज़ बीन लाइक टोटली अबॉलिश्ड, इसलिए आज गुलामों और लौंडियों के अहकाम को समझना हमारे लिए एप्लीकेबल नहीं है, उस दौर के हवाले से हमें समझना ज़रूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस दौर में लौंडी और गुलाम वो औरतें और मर्द होती थी जो मुसलमानों के साथ एक्टिवली मैदान जंग में लड़ती हुई पाई और पकड़े और पकड़ी जाती थी। जो मैदान जंग में दुश्मनों के मर्द और औरतें मैदान जंग में एक्चुअल बैटल फील्ड से मुसलमानों के हाथ आते थे ना, वो लौंडी और गुलाम बनाए जाते थे। लेकिन जो फतह के बाद जो पुरअमन जो शहरी वो जिनके ऊपर फतह होती थी उनसे लौंडी गुलाम बनाने का भी तसव्वुर नहीं था। और लौंडियों को जो उनके साथ तमत्तों की इजाज़त है उनको रैंडमली नहीं कि जिसको जिस मुजाहिद के हाथ और जिस सिपाही के हाथ में जो लौंडी आ गई उसने ले लिया, नहीं, इन लौंडियों को रोका जाता था या में माहवारी तक इंतजार किया जाता था और फिर स्टेट की तरफ से इनको इशू किया जाता था और जिसको दे दी जाती थी फिर वो उसी की मलकियत में रहती थी। और निकाह के बगैर इनके साथ तमत्तों की इजाज़त का बुनियादी तसव्वुर ये था कि इनमें से बहुत सी जवान ख्वातीन थीं, अब इनकी जिस्मानी ख्वाहिशात की तकमील के लिए मालिक को उनके साथ तमत्तों की इजाज़त दे दी गई थी, लेकिन तमत्तों की इजाज़त को बहुत ज़्यादा पाबंद किया गया था। ये कह दिया गया था कि अगर मालिक अपनी लौंडी के साथ तमत्तों कर लेता है तो फिर उसको बेचने का इख्तियार नहीं रखता, फिर अपनी मलकियत को साकित नहीं कर सकता, फिर उसको अपनी लौंडी बना के रखना है। एक लौंडी के साथ अगर वो जिस्मानी ताल्लुक कायम कर लेता था तमत्तों का तो फिर उसको बेचने के हक से वो दस्तबरदार हो जाता था। दूसरी बात यह कि फिर इसकी जब औलाद होती थी तो इस लौंडी की तमत्तों से जो औलाद होती थी वो उसकी वैसी ही जायज वारिस होती थी जैसे उसकी बीवी की औलाद वारिस होती थी। और फिर जब ये शख्स फौत हो जाता था तो ये लौंडी ऑटोमेटिकली आजाद हो जाती थी। तो अगर तमत्तों की इजाजत उस दौर में उस माशरे में बेहयाई को, जिनाकारी को या और चीजों को रोकने के लिए यह तरीका इख्तियार किया गया था तो इसको सख्तियों से पाबंदी का तरीका भी सिखा दिया गया था। बाब नंबर 7, सूरज ग्रहण के वक्त जिक्र इलाही करना। हदीस नंबर 567, हज़रत अबू मूसा रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि एक दफ़ा आफ्ताब ग्रहण हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खौफ सदा होकर खड़े हो गए। आप घबराए कि कहीं क़यामत ना हो, फिर आप मस्जिद में तशरीफ़ लाए, इतना तवील क़याम रकू और सजूद के साथ नमाज पढ़ाई कि इतनी तवील नमाज पढ़ाने में आपको कभी देखा ही नहीं था। फिर आपने फरमाया कि निशानियाँ हैं जो अल्लाह अपने बंदों को मुतनब करने के लिए भेजता है, नीज ये किसी के मरने जीने की वजह से जहूर पजीर नहीं होती, लिहाजा जब तुम देखो तो क्या करो, ये करने के काम समाप्त कर लीजिए, जिक्र इलाही की तरफ तवज्जो करो, दुआ करो, इस्तग़फार भी करो। तो ये करने के काम है और सदका खैरात भी करेंगे और क्या करेंगे, गुलाम भी आजाद करेंगे। बाब नंबर 8, नमाज कसूफ में बा आवाज़ बुलंद किरात करना। हदीस नंबर 568, हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज कसूफ में बा आवाज़ बुलंद किरात फरमाई, यानी जहरी तलावत, और जब किरात से फारिग हुए तो अल्लाहु अकबर कहकर रकू किया और जब रकू से सर उठाया तो समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द, फिर दोबारा किरात शुरू की। आपने नमाज कसूफ ही में ऐसा किया, अलगर्ज़ इस नमाज की दो रकतों में चार रकू और चार सजदे फरमाए। ये वजाहत से पूरा तरीका है। अल्लाह ये हमें छोटी छोटी जिंदगी के शोबों में जो हम हदीस में चीजें सीख रहे हैं उनको अपनी जिंदगी में अपनाने और राइज करने की हमें बेहतरीन तौफीक अता फरमा दे। किताब सुजूदुल कुरान, सजदाए तलावत और उसका तरीका। पीछे भी हमारी बात हुई कि सजदा एक बहुत अफसल इबादत है, एक मुस्लिम और मोमिन के लिए जिस्म की एक बेहतरीन और अल्लाह की पसंदीदा हालत है। अल्फाज हैं हदीस के कि हदीस कुदसी में अल्लाह सुभाना ताला फरमाते हैं कि मेरा बंदा जब सजदे की हालत में होता है उस वक्त मैं उसके करीब तरीन होता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खुशखबरी दी कि जब बंदा सजदे की हालत में होता है तो उसकी दुआएँ कबूल होती हैं। और सजदे की हालत वो हालत कि जिसके आज़ा क़यामत के दिन चमकेंगे,
जिसके आज़ा क़यामत के दिन गवाही देंगे, वो सजदे की ज़मीन क़यामत के दिन गवाही देगी। वो लोग जो सजदा करते थे क़यामत के दिन जब कहा जाएगा झुक जाओ तो वो सब झुक जाएंगे, लेकिन जो दुनिया में सजदे का इनकार करते थे और तकब्बुर करते थे और नमाज से घुमंड से रुकते थे वो ख्वाहिश के बावजूद नहीं झुक सकेंगे, क्योंकि हदीस मुबारका के अल्फाज है कि उनकी कमरे उनकी पीठें लोहे और लकड़ी के तख्तों की बना दी जाएंगी। और ये सजदा है जो आजी का, इनकिसारी का, तकब्बुर की नफ़ी का, अल्लाह के आगे फरमा बरदारी का, सरे तस्लीम खम करने का बेहतरीन तरबियत भी करती है। और जिस्मानी लिहाज से भी सजदा झुक जाना हमारी ब्रेन परफ्यूजन को, हमारे जॉइंट्स को, हमारी स्पाइन को बेहतरीन तरबियत और बेहतरीन तरीके हमारे जिस्मानी लिहाज से भी हमारे लिए फराहम करती है। यहाँ पर सजदाए तलावत का तस्करा किया जा रहा है। सजदाए तलावत वो सजदा है जो कुरान की आयात की तलावत के दौरान जब वो आयत आ जाती है जिसमें सजदे की निशानदही की गई है उस पर जो सजदा किया जाता है उसे सजदाए तलावत कहा जाता है। सजदाए तलावत की तादाद जो कुरान में बताई गई है वो फ़र्क फ़र्क बताई गई है। अगर मैं आपको मुख्तलिफ आयमा की राय के हवाले से बता दूँ तो इमाम शाफई के नज़दीक सजदाए तलावत की तादाद 14 बताई गई है, और वो सूरा हज के 2 सजदे, मुफस्सिल सूरतों के 3 सजदे और सूरा स्वाद के सजदे को वो सजदाए शुक्र कहते हैं, वो उसको सजदाए तलावत में शामिल नहीं करते। इसी तरह इमाम मालिक 11 सजदाए तलावत के कायल हैं, क्योंकि वो जो मुफस्सिल सूरतों के 3 सजदे हैं उनको सजदाए तलावत में शामिल नहीं करते। इमाम अबू हनीफा भी इमाम शाफई की तरह 14 सजदाए तलावत के कायल हैं, लेकिन इनका फ़र्क यह है कि इमाम अबू हनीफा के नज़दीक सूरा हज की 2 आयतों पर नहीं सिर्फ 1 आयत पर सजदे के कायल हैं, और वो सूरा स्वाद को सजदाए शुक्र नहीं बल्कि सजदाए तलावत में शामिल करते हैं। तो इसलिए तादाद दोनों की 14 ही है, लेकिन इमाम शाफई सूरा स्वाद को सजदाए शुक्र कहते हैं और सूरा हज के दोनों सजदों को मानते हैं, लेकिन इमाम अबू हनीफा जो हैं वो सूरा हज का 1 और सूरा स्वाद के सजदे को सजदाए तलावत में शामिल करते हैं। और इमाम अहमद बिन हम्बल जो हैं वो 15 आयात पर सजदाए तलावत के कायल हैं, वो सारों को ही शामिल कर लेते हैं। और इनके जो शरई हुक्म के हवाले से ये कि इमाम अबू हनीफा के नज़दीक सजदाए तलावत वाजिब है, लेकिन बाकी तीनों आयमा के नज़दीक सजदाए तलावत जो है वो सुन्नत मुअक्कदा है। सजदाए तलावत के हवाले से ये भी हमें हदीस से पता चलता है कि पढ़ने वाले, पढ़वाने वाले, सुनने वाले, सुनाने वाले तमाम के लिए सजदाए तलावत के अहकामात बराबर हैं। और कुछ की नज़र में ये कि पढ़ने वाले के लिए तो वाजिब है लेकिन जो सुन रहा है उसके लिए वाजिब नहीं है। बहरहाल इसमें इख्तलाफ़ राय है। और ये भी बात वाज़ेह तौर पर हमें हदीस से पता चलती है कि अगर एक ही नशिस्त में, एक ही महफिल में, एक ही सिटिंग में अगर एक ही सजदाए तलावत बार बार आता है तो फिर एक दफ़ा उस तमाम रेपिटेशन के लिए कफायत करेगा। और यह भी हदीस से पता चलता है कि सजदाए तलावत उसी जगह मशरू है जिस जगह वो आता है। जैसे हमारा ये तरीका आपने कई दफा लोगों का देखा होगा कि पूरा कुरान मुकम्मल होने के बाद 11 या 15 या 14 सजदे जो हैं वो इकट्ठे किए जाते हैं, ये तरीका दुरुस्त नहीं है। हदीस और सुन्नत से जो तरीका मिलता है, द सजदाए तलावत नीड्स टू बी वेरी स्पॉन्टेनियस, इट हैज टू बी वेरी क्विक। इस सजदाए तलावत को ना बहुत फौरी होना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह सुबहाना ताला इन सजदों की आयात में से बहुत सी आयात में कहीं अल्लाह सुबहाना ताला अपने मखलूक के झुकने का हुक्म देता है और एक्सपेक्ट करता है कि कारी कुरान भी उस तरह झुक जाएगा, कहीं कहीं अल्लाह सुबहाना ताला सवाल करता है कि क्या तुम नहीं झुकोगे तो वो एक्सपेक्टेड होता है कि कारी कुरान झुक जाएगा, कहीं मुशरिकों का तस्करा आता है कि वो नहीं झुकते तो फिर सजदाए तलावत आता है कि तुम झुक जाओ। तो लिहाजा ये वो रवैया है जिसको फौरी और स्पॉन्टेनियस होना ज़रूरी है। और ये शुक्र जो ये सजदाए तलावत जो है ये बहुत सी तरबियतों का ज़रिया बनता है। एक तो शुक्र का मौका देता है, दुआ का, इस्तग़फ़ार का, अल्लाह के आगे आजी का, बंदगी का, अतात का, ये सारी चीज़ों की तरबियत जो है वो उन कुरान की आयात के साथ करता है। और मैं ये भी बताती चलूँ कि इसका फौरी होना इतना ज़्यादा पसंदीदा है कि अगर कोई शख्स
किबला रू नहीं भी है और या किबले का पता भी नहीं है या किबले का तायुन जो है उस वक्त डिटर्मिन करना या उसको अक्वायर करना भी मुमकिन नहीं है और चाहे वो बावजू भी नहीं है, तो ऐसी हालत में अगर बग़ैर वजू के बग़ैर किबले के तायुन के भी फौरी कर दिया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, बजाय इसके कि वजू करने के चक्कर में ताखीर हो जाए और किबले के तायुन या किबले को हासिल करने में ताखीर हो जाए, उससे ज़्यादा बेहतर है कि बग़ैर किबले और बग़ैर वजू के इसको फौर रन अदा कर दिया जाए। तो ये इसका जल्द अज जल्द अदा करना ज्यादा पसंदीदा है और ये उसके हवाले से एक प्रूफ भी है। और सजदा तलावत का तरीका बिल्कुल सीधा और सिंपल है, तकबीर कही जाती है, कोई क़याम, कोई रकू, कोई तशहुद नहीं है, सीधा सजदे में जाते हैं। सजदा तलावत की दुआ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पढ़ना साबित है, जिसको नहीं याद है वो तो नॉर्मल मसनून दुआएं जो सजदे की हैं वो भी पढ़ सकता है और उससे भी सजदा तलावत का अमल जो है वो पूरा हो जाएगा। लेकिन बहरहाल बेहतरीन ये है कि अगर हम इसको कर सुन्नत के और हदीस की ताकीद के लिए रहे हैं तो फिर वो दुआ पढ़ें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी मसनून दुआ है, सजदा वजी लिल्लज़ी खलकहु व शक्क समअहु व बसरहु बिहौलिही व कुव्वतिही तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, कि मैं उस ज़ात के लिए अपने चेहरे को झुका रहा हूँ, अपने चेहरे को मैं उस ज़ात के लिए झुका रहा हूँ जिसने इसको बनाया है, अपने चेहरे के खालिक के आगे मैं अपने चेहरे को झुका रहा हूँ और उस खालिक ने उसको खलकहु बनाया कैसे, कि शक बसरहु, कि उसके शक समाहु, उसकी समात को उसने शक किया, फाड़ा, काटा, फिर उसकी बसारत को उसने शक किया और फिर बेहाउली ही उसके इर्द गिर्द यानी बसारत और कान के इर्द गिर्द वक़ुव्वती और उसकी ताकत को। ये आयत जब, ये दुआ जब मैंने सजदा तलावत की पढ़ी तो मुझे वो बिल्कुल अपनी मेडिसिन के नॉलेज में जो वो एम्ब्रियोलॉजी पढ़ी थी और बच्चे की डेवलपमेंट जो माँ के पेट में होती है उसके चेहरे की डेवलपमेंट जो मैंने एम्ब्रियोलॉजिकल साइंसेस की किताबों में पढ़ी, वो बिल्कुल मेरी निगाहों के आगे जब मैंने पहली दफ़ा ये दुआ पढ़ी कि बिल्कुल यही स्टेप्स होते हैं, बिल्कुल वो फेस के बनने के यही मराहिल होते हैं कि सबसे पहले जो ईयर की पिट बनी होती है, कान की जो पिट बनी होती है उसके अंदर एक स्लिट होता है, फिर आंखों की स्लिट बनती है और फिर कान और आंख की स्लिट बनने के बाद वो जो ब्लॉब होता है चेहरे का, फिर उसके अंदर बाकी नाक और होंठ और मुंह जो है वो बाद में बनते हैं और एंड में ऊपर वाली ये सारी साख बनाने के बाद फिर मिडिल लेयर के जो मसल्स हैं वो चेहरे के मसल्स इसके बाद बनते हैं। तो मैं यही देख रही थी कि इतने 100 साल पहले एम्ब्रियोलॉजिकल साइंसेस तो आज ये स्टेप्स बताती हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बाने मुबारक से वो चेहरा झुकाते हुए उस चेहरे के खालिक की जो तख्लीक के मरहले हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान पर एक बिल्कुल क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आ जाते हैं। हदीस का ज़रिया क्या है? वही इलाही है। हदीस का ज़रिया वही इलाही है और ये सब मसनून दुआओं के अल्फाज इस बात की अलल इलान गवाही देते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल और सच्चे नबी हैं। तो ये सजदा तलावत का वो तरीका है और अब इसको पढ़ते हैं तो इंशाल्लाह आपको बात समझ आती जाएगी। बाब नंबर 1 सजूदुल कुरान और उनके तरीके के बारे में जो वारिद है। हदीस नंबर 569 हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा में सूरा नजम की तलावत फरमाई तो सजदा किया, आपके साथ जो लोग थे उन सब ने सजदा किया इलावा एक उम्र रसीदा शख्स के कि उसने मुट्ठी भर कंकरियां मट्टी से लेकर अपनी पेशानी तक उठाई और कहने लगा मुझे यही काफ़ी है। इसके बाद मैंने उसे देखा कि वो बहालत कुफर कतल हुआ। सूरा नजम में जब सजदा आयते सजदा आया था और सूरा नजम में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया था और सारे अल्लाह के हजूर झुक गए थे तो मुश्रिकीन भी झुक गए थे, ऐसा वो एक सहर अंगेज माहौल था कि वो ऐसे जैसे मस्मराइज थे और वो सब के सब अल्लाह के हजूर झुक गए थे। और फिर हिजरत हबशा उस वक़्त हो चुकी थी और वो मुसलमान जो हिजरत करके हबशा चले गए हुए थे ना, जब उनको पता चला कि कुफारे मक्का भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ झुक गए हैं तलावत में, तो उन लोगों ने समझा कि शायद वो मुसलमान हो गए और वो वापस आ गए। और जब मुश्रिकीन मक्का ने रियलाइज किया कि हमसे क्या हो गया, हम इतने सहरज़दा हो गए थे कि हम झुक गए और हमने सजदा कर लिया, तो उन्होंने फौरन ही कठहुजती करके हुज्जतबाजी करके कहा कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके अल्लाह के आगे तो नहीं झुके थे। सूरह नजम में लात और उजा और मना का तस्कर आया था तो हम समझ रहे थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आगे सजदा रेज हुए, हम तो इसलिए सजदा कर रहे थे। ये डिटाई और जिद थी, इसके अलावा कुछ भी नहीं था।
باب نمبر دو سورہ سواد کا سجدہ حدیث نمبر 517 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ سورہ سواد کا سجدہ ضروری نہیں ہے البتہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں سجدہ کرتے ہوئے دیکھا میں نے بھی آپ کو بتایا کہ امام شافعی اس سجدے کے قائل نہیں ہے لیکن امام ابو حنیفہ اس سجدے کے قائل ہے باب نمبر تین مسلمانوں کا مشرکین کے ساتھ سجدہ کرنا حالانکہ مشرک پلید اور بے وضو ہوتا ہے حدیث نمبر 571 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نجم میں سجدہ کیا جو ابھی بروایت عبداللہ بن مسعود گزر چکی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزر چکی ہے اس روایت میں اتنا اضافہ ہے کہ اس کے ساتھ اس وقت مسلمانوں مشرکوں جنوں اور سب انسانوں نے سجدہ کیا باب نمبر چار جس نے آیت سجدہ پڑھی مگر سجدہ نہ کیا حدیث نمبر 572 حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سورہ نجم کی تلاوت کی تو آپ نے اس میں سجدہ نہیں کیا باب نمبر پانچ از السماء انشقت کا سجدہ حدیث نمبر 573 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے از السماء انشقت پڑھی تو اس میں سجدہ کیا اس کے متعلق آپ سے دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ اگر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں سجدہ کرتے نہ دیکھتا تو میں بھی سجدہ نہ کرتا حدیث نمبر 6 جو شخص بوجہ ہجوم سجدہ تلاوت کے لیے جگہ نہ پائے حدیث نمبر 574 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے سجدے والی صورت تلاوت فرماتے تھے تو آپ سجدہ کرتے اور ہم بھی سجدہ کرتے یہاں تک کہ ہم میں سے کسی کو اپنی پیشانی رکھنے کی جگہ نہ ملتی تو گویا سجدہ تلاوت فوری کرنا جب جہاں جیسی جگہ ہے اس وقت کرنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی سنت سے ثابت ہے اور سورہ حج کے حوالے سے آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیا سورہ حج کو سارے قرآن پر یہ فوقیت اور جو ہے وہ برتری حاصل ہے کہ اس میں دو سجدے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ ہاں اور آپ نے یہ فرمایا کہ جو اس میں سجدہ نہ کرے اسے چاہیے کہ اسے نہ پڑھے اور اسی طرح حضرت عمر ابن العاص ابن ماجہ میں اور ابو داؤد میں روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جب سورہ حج سکھاتے تھے تو آپ اس میں دو ہی سجدے سکھاتے تھے تو یہ آیات تلاوت ہیں اور سجدہ تلاوت کی آیات ہیں انشاءاللہ تعالی ہم آگے کل نماز قصر نماز تہجد اور مکہ مدینہ کی مسجدوں میں نماز پڑھنا عمل فی الصلات اور سجدہ صحف کا طریقہ یہ نماز کے کتابیں انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے اور اس کے بعد پھر کتاب الجنائز کتاب الزکوٰۃ کتاب الصیام جو ہے ان کو انشاءاللہ جاری رکھیں گے اس دعا کے ساتھ میں اپنی کلاس کی آج تکمیل کروں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو تو اپنے کرم سے اپنے فضل سے تو ہمیں ان حدیث کے باتوں کو پڑھنے کی توفیق دے رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان کا حفظ عطا فرما ان کا فہم عطا فرما ان کا سمجھ ان کا شعور ان کا ادراک عطا فرما یہ جو ہم اتنے احکامات ہم سمجھ رہے ہیں پڑھ رہے ہیں اللہ ان کو ماننے ان کو باریکی سے اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرما اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے حافظوں میں اضافہ فرما کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید فل یبلغ الغائب الشاہد یہ تعلیمات لوگوں تک پہنچانے والے بن جائیں اور اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کہ الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو جس نے مجھ سے میری بات سنی اور اس کو لوگوں تک پہنچا دیا اللہ اس بات کو ہم لوگوں تک پہنچائیں اور اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث کی اس دعا کے پیمانے پر ہم پورے اتریں اور اللہ ہمیں قیامت کے دن کی ذلتوں اور رسوائیوں سے بچنے کا ذریعہ بن جائے آپ سے اس حدیث کے حوالے سے یہ ضروری درخواست کروں گی کہ اگر ہم بول کے نہیں بھی بتا سکتے تو ہم ایک کام تو ضروری کر سکتے ہیں نا کہ ہم اس میسج کو شیئر کریں اور ہم اس پروگرام کو لوگوں تک پہنچائیں تاکہ یہ حدیث جو ہم خود بول کے نہیں پہنچا سکتے وہ ہمارے پیج کے اوپر جب یہ آئے گی تو انشاءاللہ یہ لوگوں تک ضرور منتقل ہو جائے گی ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین